पिछली बार हमने डिस्कस, हमारी क्लास नहीं हो पाई थी ड्यू टू सम टेक्निकल इश्यूज एंड डिस्टरबेंसेस, बट टुडे वी विल कंटिन्यू विद द एसए सेशन 3. सो यू माइट बी नोइंग दैट एसए सेशन 3 डेडिकेटेड टू इंटरनेशनल रिलेशंस, डिजास्टर मैनेजमेंट एंड समटाइम्स स्पोर्ट्स कैन आल्सो बी आस्क्ड. बट ओवर द पास्ट फ्यू इयर्स व्हेन वी लुक एट इट, पिछले 4-5 साल में लाइक ये जो टॉपिक्स हैं लाइक डिजास्टर मैनेजमेंट, स्पोर्ट्स, दे आर नॉट मच इन द न्यूज और मच इन द ट्रेंड ऑफ द यूपीएससी. ठीक है, बट इंटरनेशनल अफेयर्स एंड इंटरनल सिक्योरिटी आर वेरी मच इम्पोर्टेंट अकॉर्डिंग. टॉपिक्स फ्रॉम बोथ ऑफ दीज इश्यूज इन अ सिंगल ईयर. ठीक है, so we will today discuss about these international affairs, internal security, disaster management and somewhat about sports topic. Okay, so let's begin session 3. So first we will be talking about international relation. Theek hai, international relation mein how to approach the essay. See, international affairs is a very much important topic according to GS2 as well as from your essay point of view. ठीक है, most of these topics like internal security, disaster management, when you prepare for your general studies, do remember that the static portion should be clear to you. ठीक है, static आपका एकदम clear होना चाहिए. Like in international relation, first point is written that you need to be aware of the background and current happenings. ठीक है, suppose the question is about Southeast Asian nations. ठीक है, they can ask that what are discuss about the relations between ASEAN and India. ठीक है, so you must be aware about the background of the relation, like when we started the diplomatic missions to these countries, what are our cultural relations like. In ancient India we were much related with the Buddhism, hai na, Buddhism is still a linkage between India and ASEAN nation, or India and Southeast Asia, or India and China, which are countries there may be. ठीक है, so you must be clear about the background of the India and relation with the other nations, especially the neighborhood of India. ठीक है, especially the neighborhood of India, because the policy impact is greater when we discuss about the neighborhood. Suppose India is framing some policy, for example if I talk about NRC or citizenship amendment, है ना, so both these policy issues are so much important that they impact our relationship with Bangladesh and Myanmar when we discuss about NRC, hai na. When we discuss about CA, they also impact our relationship with Bangladesh, Pakistan or Afghanistan, because that is very much related to these countries. So there is upheaval or resentment among the citizen of these countries, as well as you might have seen the protest or movement arising in our country also. Theek hai, so the policy impact the neighborhood first, then it goes to the other nation. But as we discuss about USA, Israel, they are too much far away from our neighborhood. Theek hai, when defense budget is considered, defense policy is considered, environmental policy is considered, then whole of the nation is affected, doesn't matter with that. But when local issues are considered, the neighborhood impact is more of concern. Theek hai, तो बैकग्राउंड आपको क्लियर होना चाहिए. सपोज इंडो नेपाल रिलेशन, व्हेन वी टॉक अबाउट इंडो नेपाल रिलेशंस, है ना, इंडो नेपाल रिलेशन, देन वी मस्ट बी अवेयर दैट सिंस 1950 वी हैव बीन इन टच ऑफ डिप्लोमेटिक मिशंस, है ना, सिंस 1950 वी आर काइंड ऑफ अ फ्रेंड्स, बट नाउअडेज यू माइट हैव सीन सम फ्रिक्शन, काइंड ऑफ डिस्प्यूटेड टेरिटरी, और नेपाल मूविंग और अलाइनिंग टुवर्ड्स द चाइना. सो ऐसे इश्यूज करंट हैपनिंग्स में है, तो यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दोज इश्यूज ऑल्सो. ठीक है, तो बैकग्राउंड क्या है, रिलेशन स्टार्टेड इन 1950, देन कीवर्ड्स जो हमारे आते हैं लाइक इन इंडो नेपाल रिलेशन, रोटी बेटी का रिश्ता, है ना, दीज काइंड ऑफ कीवर्ड्स आर फ्रीक्वेंट, रोटी बेटी का रिश्ता, है ना, इन टर्म्स ऑफ नेपाल रिलेशन, इन टर्म्स ऑफ चाइना रिलेशन, हिंदी चीनी भाई भाई, हिंदी चीनी भाई भाई, है ना. सो दीज काइंड ऑफ कीवर्ड्स टू प्रमोट रिलेशन आर ऑलवेज देयर, यू मस्ट बी अवेयर ऑफ दीज keywords. Like roti beti ka rishta, why is it so prominent? Because you might be aware that even in UPSC civil services, the citizens or candidates of Nepal and Bhutan are also inducted. Okay, they can also appear in the paper. And when you go to the academy or when you go for training, you will be getting
some citizen from those countries also for the training. So we have good and cordial relation with these countries. So this is of utmost importance. So first point, when you are going to attempt IR, whether in GS2 or in SA, you must be clear with the background of the relations and current happenings. In current happenings, it might be the trend might be reversed. In the past, we might not have been having good relation with some country, but now we have cordial relations. But with some country, we might have had friendly relations since decades, but now it is diluting. Take care. So you might be aware with these facts. Then try to cover a broad picture of the relations, not narrow approach of just defense or economic relations. Take care. क्योंकि मेजोरिटी ऑफ नेशंस के साथ मेजोरिटी ऑफ जो पैक्ट हमारे होते हैं न्यूज में जब आप देखते हो इन न्यूज़पेपर आल्सो दे आर सम सॉर्ट ऑफ डिफेंस पैक्ट और इकोनॉमिक पैक्ट की फ्री ट्रेड एग्रीमेंट हमने मालदीव्स के साथ साइन किया या किसी और के साथ साइन किया सो दीज आर सम काइंड ऑफ इकोनॉमिक रिलेशंस और वी हैव साइंड अ डील ऑफ S-400 मिसाइल प्रोटेक्शन जो हम रशिया से ले रहे हैं देन कई डील होती है हमारी इसराइल के साथ फ्रांस के साथ लाइक सबमरीन डील रफेल डील यूएसए के साथ तो मेजोरिटी ऑफ इम्पैक्ट इन न्यूज पेपर इज सराउंडेड अराउंड डिफेंस एंड इकोनॉमिक पैक्ट्स बट योर अप्रोच इन एसए शुड बी वेरिड एंड ब्रॉड अप्रोच ब्रॉड डायमेंशन शुड बी इंक्लूडेड लाइक फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड कंसिडर अबाउट द कल्चरल रिलेशन बिटवीन बोथ द कंट्रीज ठीक है कल्चरल रिलेशन बिटवीन बोथ द countries because south asia southeast asia or our neighborhood has always been impacted by the culture of india is so rich the heritage is so rich that you are aware that many travelers bahut sare travelers china se bhi aaye morocco se aaye africa se aaye kai jagah se aaye and they were enriched with the indian culture and they spread it throughout the world majority four major religions in the world have their origination in India and the people are the followers are spread all over the world. ठीक है तो cultural aspect Indian relation में बहुत बड़े मायने रखता है बहुत important aspect वो रखता है इसी की वजह से we practice our soft diplomacy है ना इसी की वजह से we boast around कि India is so much rich in heritage and culture है ना we have shown the world the path to the peace because Buddha originated in India है ना Our beloved Prime Minister, उन्होंने ये कहा भी था कि दुनिया ने हमें युद्ध दिया बट हमने दुनिया को बुद्ध दिया है ना सो दीज काइंड ऑफ कोटेशंस कैन बी यूज्ड इन इंटरनेशनल रिलेशंस ऐसे ठीक है या पीस और वॉर पे कोई ऐसे आएगा तो ऐसे कोटेशंस आप यूज कर सकते हो ठीक है सो द मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट इज दैट डोंट रिस्ट्रिक्ट यूर सेल्फ टू डिफेंस और इकोनॉमिक आस्पेक्ट ऑफ यू डिस्कस अबाउट कल्चरल ऑल्सो डिस्कस अबाउट सोसाइटीज ऑल्सो डिस्कस अबाउट पोलिटिकल स्ट्रक्चर ऑल्सो like USA and India relations always highlight on the point that both are the democracies one is the oldest democracy and another is the largest democracy in the world so we both countries are showing the path to the democracy to the rest of the world when there are some concerns surrounding the China Pakistan or North Korea or any of the these kind of countries where dictatorship kind of government is there so USA always boasts that India and USA are guiding the path to democracy and world should move towards the democracy. So political institutions bhi ek tarah se role play karte hain international relations ko embolden karne mein. Theek hai? USA aur India ka jaise maine example diya hai na. To cultural aspect ho jate hain aapke, societal aspect ho jate hain, then political aspect ho jate hain, then environmental aspect because today climate change is the most important binding factor among the nations hai na it requires the utmost cooperation at the field utmost cooperation from the every nation of the world because it is not a one nation issue it is a global issue theek hai so today in today's scenario in present scenario climate change is the most important binding factor or environmental bhi factor play karta hai aapke international relation ke andar theek hai environment ka bahut bada role aane wale समय में ठीक है अभी भी है और आने वाले समय में बिकॉज पेरिस क्लाइमेट डील या COP26 में आपने देखा कि मोस्ट ऑफ द कंट्रीज वर प्रेजेंट देयर मोर ओवर अगर आप इसमें बात करें तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल यू मस्ट हैव हर्ड मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल इट इज द सोल प्रोटोकॉल विच इज साइंड बाय नियरली एवरी नेशन है ना 197 नेशन हैज साइंड दैट प्रोटोकॉल सो दिस इज अ मेन बाइंडिंग फैक्टर इन द कोऑपरेशन ऑफ एनवायरमेंटल
फैक्टर्स या इन्वायरमेंटल इश्यू, ठीक है. सो इट इज ऑल्सो द इम्पोर्टेंट पार्ट इन द इंटरनेशनल अफेयर्स, ठीक है. देन डिफेंस, इकोनॉमिक, एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजीज, जैसे एग्रीकल्चर में आई टोल्ड यू इंडिया साइन एग्रीकल्चरल कोऑपरेशन एग्रीमेंट्स विद इजराइल एज वेल एज जॉर्डन फॉर द टेक्नोलॉजी लाइक वी कैन ग्रो क्रॉप्स इन द डेजर्ट सैंड ऑल्सो डेजर्ट सोयल ऑल्सो बिकॉज जॉर्डन इज ग्रोइंग क्रॉप्स इन सहारा डेजर्ट. तो एग्रीकल्चरल टेक्नोलॉजी के लिए भी हम पैक्ट साइन करते हैं. टेक्नोलॉजी ट्रांसफर इन फील्ड ऑफ वाटर प्योरिफिकेशन, है ना, वाटर प्योरिफिकेशन लाइक विद इजराइल we are working on the technology of desalinization ki how can we desalinize the ocean water with the minimum required cost in the economical cost and the problem of water should be solved in india because in future everyone is predicting then that ki third jo world war hogi that would be on the basis of water issue hai na pani khatam ho raha hai duniya ke andar we have seen cases in cape town in shimla in bangalore so majority of the world cities are lacking water and in the coming decade or two there would be a major water crisis in the world and if we are not able to solve it as soon as possible then there are chances ki aage ki jo war hone wali hai that would be majorly on the water crisis issue, theek hai. So don't restrict yourself to defense or economic relation. जो मैंने आपको बताया रफ स्ट्रक्चर बनाते टाइम 10 टू 15 मिनट्स विच यू इन्वेस्ट ऑन योर रफ स्ट्रक्चर डू ब्रेनस्टॉर्मिंग कि कौन कौन से एस्पेक्ट में वी हैव रिलेशन विद दिस काइंड ऑफ रीजंस और दिस काइंड ऑफ कंट्रीज, ठीक है. सो यू वुड बी गेटिंग मेजोरिटी ऑफ द डायमेंशंस एंड कीप फोकस ऑन द इंटरनेशनल अफेयर्स लाइक यू वुड बी रीडिंग मंथली करंट मैगजीन्स यू वुड बी रीडिंग इंटरनेशनल अफेयर्स फ्रॉम द स्टैटिक पॉइंट ऑफ व्यू कि कैसे ओरिजिनेशन हुआ हर चीज का. तो स्टैटिक जीएस knowledge would be very beneficial in these kind of essays, theek hai. Then in every essay there is a thumb rule, make a rough structure, and it is a thumb rule, do not miss this aspect in any kind of the essay, theek hai. Remember that if you miss this point then you miss whole of the essence of the essay, theek hai. Iske andar aapko yahi brainstorming karni hai in essays ke andar, brainstorm regarding the various dimensions, ठीक है, cultural dimension, political dimension, ये brainstorm आपको करना है किसी भी topic के ऊपर, ठीक है. और इसी के time पे आपको ये भी सोचना है कि how will I approach with the introduction, ठीक है, will I include the anecdote or would I start with the definition of some keyword, ठीक है. वो सब इसी rough structure में you have to analyze, ठीक है, then you have to start your essay. Then another important thing is that it requires an intelligent blend of persuasion and information. Theek hai, we have earlier discussed about that essays are of two kinds, informative and persuasive. Mainly when social issues are discussed, the more importance is given to persuasion. He or she wants to know about your views on those social issues with obviously supporting evidences and which would come from your knowledge or information. And second kind of essays we talked about informative, na, like environmental essays, technological essays. Usme you have to give more of the information. Sometimes you can be asked about the your opinion about the matter, but majority of the issues are regarding information, hai na. But IR, internal security, these are kind of issues where persuasion and information ka intelligent blend you have to present. Kyunki international relations mein aap information to doge hi. For example, Indo-Nepal relation mein information to doge hi, that the trajectory of our relation is so and so. We started our relationship in 1950, then coming to the middle, then coming to present. Like present, there are some issues like border issues and resentment among the Nepali population regarding India. So, aise trajectory background ko aap bataoge hi, but aapko apne opinion bhi batane ki will these kind of disputic issues, है ना, जो डिस्प्यूट चल रहे हैं, विल दे अफेक्ट योर रिलेशनशिप इन द लॉन्ग टर्म, व्हाट डू यू थिंक अबाउट दीज इश्यू, है ना. वहां पे आप अपनी ओपिनियन भी जाहिर करोगे कि दो देयर आर सम इश्यूज व्हिच आर डिस्प्यूटेड एंड दे आर ऑनगोइंग, है ना. किसी भी कंट्री के साथ देयर आर नो परफेक्ट रिलेशंस ओवर द टाइम, इट देयर आर ट्रेजेक्ट्री विद एवरी नेशन एंड अमंग एवरी नेशन देयर इज अ रिलेशनशिप ट्रेजेक्ट्री. तो इट डजंट मैटर लाइक वी आर हैविंग डिस्प्यूट्स एट द प्रेजेंट. In future, we might be able to resolve this. We might be able to return to the cordial relation. This is just the fact of time, hai na? This is just the matter of time. So be optimistic in your opinions regarding the international
अफेयर्स, ठीक है। अगर पाकिस्तान के रेफरेंस में भी अगर आपको बात करनी है, देखो पाकिस्तान के रेफरेंस में वी हैव मिनियल रिलेशंस, है ना, एट द लोएस्ट लेवल, कि हम बहुत ही कम कोऑपरेशन उनके साथ है। बट स्टिल इफ यू वॉन्ट टू प्रोजेक्ट यूर ओपिनियन, बी ऑप्टिमिस्टिक कि आज ऐसा है बट ग्रेजुअली वी कैन इम्प्रूव, है ना, ग्रेजुअली सब इम्प्रूव हो सकते हैं, मे बी इन अ डेकेड और सो वी माइट रिटर्न टू सम नॉर्मलिटी, है ना। लाइक इफ यू ऑब्जर्व ओवर द पास्ट फ्यू मंथ, सीज फायर हैव बीन इम्प्लीमेंटेड एंड सीज फायर इज वर्किंग क्वाइट वेल दिस टाइम, है ना, दिस टाइम इट इज क्वाइट वर्किंग वेल, देयर हैज बीन रेयर इंसिडेंसेज ऑफ सीज फायर इन द लास्ट 5 to 6 months, सो दिस कैन बी अ गुड स्टार्ट, यू कैन प्रोजेक्ट दिस इंसिडेंट दैट द प्रेजेंट सीज फायर इज अ गुड स्टार्ट फॉर बोथ द कंट्रीज एंड द रिलेशनशिप कैन गो अ लिटिल फार, है ना। मोर ओवर चाइना इज प्रेजेंटिंग डोमिनेंस ओवर पाकिस्तान, Pakistan is also realizing it gradually. So these are the issues, these are the avenues where India can take its stand or India can project its might, है ना? तो ऐसे issues पे आपको information के साथ साथ अपनी opinion भी project करनी है, ठीक है? What do you think about the present trajectory and what do you think about where will we go in future, ठीक है? तो ये तीन चार पॉइंट आपको इम्पोर्टेंट याद रखने हैं व्हेन यू अप्रोच फॉर द इंटरनेशनल अफेयर्स एसे, ठीक है। देन थीम्स कैन बी ऑफ वेरियस काइंड, जैसे हमने और एसेज में भी डिस्कस किया है, सपोज मोस्ट इम्पोर्टेंट इज वर्ल्ड स्टिल यूनिपोलर, है ना, इज वर्ल्ड स्टिल यूनिपोलर। देखो इसके अंदर देयर कैन बी मिरियड ऑफ ओपिनियन, है ना, आप लोग हैं अभी क्लास में, देर आर अराउंड 9 to 10 स्टूडेंट्स, 5 might be agreeing that world is still unipolar, USA is still the global power, but 5 might be disagreeing with this opinion because China is rising, India is rising and many other powers are rising which make the world multipolar at this stage, theek hai. To aise usme aap, when you draw the rough structure you can do like, is world unipolar, hai na, in one column you can write this and in another column is world मल्टीपोलर, ठीक है, इस वर्ल्ड मल्टीपोलर। देन रफ स्ट्रक्चर के अंदर आप मेन मेन पॉइंट इनमें इंक्लूड कर सकते हो। अगर यूनिपोलर की बात करें तो ऑब्वियसली यूएसए शोड द वे टू डेमोक्रेसी, है ना, यूएसए शोड द वे टू डेमोक्रेसी टू द होल ऑफ द वर्ल्ड एंड मेजोरिटी ऑफ द नेशंस वॉन्ट टू एस्टेब्लिश डेमोक्रेसी इन देयर नेशनल बाउंड्रीज, ठीक है। तो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंस तो यही है कि यूएसए का जो पॉलिटिकल स्ट्रक्चर है वो हर कंट्री अडॉप्ट करना चाहता है, ठीक है, हर कंट्री अडॉप्ट करना चाहता है। देन इसी के रिलेशन में ये अपने पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन की बात की, इस वर्ल्ड मल्टीपोलर में आप ये कह सकते हो कि दो यूएसए का स्ट्रक्चर हर कोई अपनाना चाहता है बट देर आर मेनी कंट्रीज विच आर वर्किंग वेल विद द डाइवर्स स्ट्रक्चर ऑल्सो, ठीक है। अगर चाइना की हम बात करें, दो देर आर रिस्ट्रिक्शन ऑन द सिविल लिबर्टीज but when you observe in the economic matters or when you observe the performance of China in the past 20 to 30 years, so its its political structure has done well for that country, theek hai, halanki wahan civil liberties pe thoda restrictions hai but unke own national growth ke liye us structure ne kafi help ki hai, theek hai, kafi help ki hai. Aur aise bhi nation hai world ke andar jahan pe pura ka pura democratic स्ट्रक्चर नहीं है बट दे आर परफॉर्मिंग क्वाइट वेल, तो हम उसमें मल्टीपोलर में लिंक उसको कर सकते हैं, ठीक है। देन आपने जब पॉलिटिकल हेजेमनी या नेशनल हेजेमनी के बारे में सुना होगा तो आपको पता है हॉलीवुड पूरे वर्ल्ड के अंदर फेमस है ना, फिल्में जो है हॉलीवुड सबको पसंद है, इंडिया में भी अब काफी क्रेज हो गया। आज से 15-20 साल पहले अगर आप देखो तो देर वॉज नॉट मच क्रेज अबाउट हॉलीवुड फिल्म, है ना, बॉलीवुड पे ही लोग स्टिक रहते थे बट एज द जनरेशन इज ग्रोइंग, है ना, टाइम इज लैप्सिंग, तो हॉलीवुड का काफी क्रेज इंडिया के अंदर इन सिनेप्लेक्सिस मल्टीप्लेक्सिस एंड विद द कमिंग अप ऑफ नेटफ्लिक्स एंड अमेजोन दीज काइंड ऑफ वेब सीरीज प्लेटफॉर्म्स, हॉलीवुड इज गेटिंग ड्यू इम्पोर्टेंस इन आवर कंट्री और इन मैनी अदर कंट्रीज ऑल्सो, ठीक है। तो ये क्या दर्शाता है कि हॉलीवुड आपका जो सिनेमेटिक वर्ल्ड है उसका एपिटोम एंड इट इज रिस्पेक्टेड ऑल ओवर दी वर्ल्ड, है ना, हर कंट्री में नेटफ्लिक्स की पॉपुलरिटी आपको पता है क्या है। देन मल्टीपोलर में इसी के काउंटर में आप एक ओपिनियन दे सकते हो लाइक कि हॉलीवुड इज ऑब्वियसली ग्रोइंग बट मूवीज फ्रॉम वेरियस पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, सेवरल पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड आर आल्सो गेटिंग रिकॉग्निशन इन द अदर नेशंस, लाइक साउथ कोरियन मूवीज भी देखी जाती हैं आजकल, पैरासाइट मूवी हैड वन द ऑस्कर एंड पैरासाइट वॉज क्वाइट पॉपुलर इन इंडिया ऑल्सो,
ठीक है, तो ये आप साउथ कोरियन मूवीज के बारे में बता सकते हैं। देन जो मनी हाइस्ट सीरियल है स्पेन का है, ठीक है, इट इज क्वाइट पॉपुलर इन इंडिया। तो ऐसे आप बता सकते हैं कि तो हॉलीवुड हैज इट्स हेजेमनी, कि सिनेमेटिक वर्ल्ड में सबसे ज्यादा दबदबा उसी का है, बट ग्रेजुअली मैनी अदर नेशनल सिनेमेटिक सिनेमाज आर ग्रोइंग, ठीक है। और इंडियन बॉलीवुड का इम्पैक्ट जो आपके सेंट्रल एशियन कंट्रीज, वेस्ट साउथ, ये वेस्ट एशियन कंट्रीज है ना, साउथ ईस्ट एशियन कंट्रीज, वहां पे बॉलीवुड का इम्पैक्ट भी काफी अच्छा है, ठीक है। देन कल्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से आप डिस्कस कर सकते हैं, ठीक है। क्रिश्चियनिटी, मेजोरिटी वर्ल्ड क्या फॉलो करता है, क्रिश्चियनिटी है ना, एंड यूएसए इज ऑल्सो अ कंट्री विच फॉलोज मोस्ट ऑफ द क्रिश्चियनिटी, बट मल्टीपोलर में ऑल ऑफ द रिलीजन्स आर रिस्पेक्टेड ऑल ओवर द वर्ल्ड, वर्ल्ड इज नॉट अ वन रिलीजन वर्ल्ड, इट इज अ मल्टी रिलीजन वर्ल्ड, ठीक है। तो ऐसे पॉइंट ऑफ रफ स्ट्रक्चर में बना सकते हैं कि यूनिपोलर में हम कैसे पॉइंट बनाए। जैसे डिफेंस टेक्नोलॉजी के अंदर यूएसए की टेक्नोलॉजी सबसे सुप्रीम मानी जाती है ना, यूएसए टेक्नोलॉजीज आर बेस्ट, वेदर यू कंसिडर एयरक्राफ्ट, कैरियर, नेवी, न्यूक्लियर वेपन, यूएसए इज एट द टॉप, ठीक है। बट ग्रेजुअली वेन यू सी द माइट ऑफ चाइना, चाइना डिफेंस प्रोजेक्ट्स आर ऑल्सो बींग ऑफ हाई क्वालिटी, वरना रशिया हैज ऑलवेज बीन अ एपिटोम ऑफ डिफेंस टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि वर्ल्ड एकदम ही यूनिपोलर है, इट इज मूविंग टुवर्ड्स मल्टीपोलैरिटी, सेवरल रीजनल पावर्स आर ऑल्सो ग्राइंग, लाइक इंडिया, इंडिया के इसरो ने कितनी अचीवमेंट की है ओवर द टाइम। तो ये जब पॉइंट आप रफ स्ट्रक्चर में बना लेंगे ऐसे, देन यू विल बी एबल टू प्रोजेक्ट अ कॉम्प्रिहेंसिव पिक्चर ऑफ योर ऐसे, वेयर यू विल बी डिस्कसिंग द व्यू पॉइंट ऑन वाई वर्ल्ड इज स्टिल यूनिपोलर और वाई इट कैन नॉट बी कंसिडर यूनिपोलर एट द सेम टाइम। देन फाइनली जब आप कंक्लूजन पे जाओगे, देन अपना व्यू पॉइंट रख सकते हो कि इन माई ओपिनियन एज आई हैव सपोर्टेड द फैक्ट्स ऑल्सो द वर्ल्ड इज मूविंग टुवर्ड्स अ मल्टीपोलैरिटी, ठीक है। दो इट वॉज यूनिपोलर अ डिकेड और टू डिकेड्स बैक, बट ग्रेजुअली इट इज मूविंग टुवर्ड्स मल्टीपोलैरिटी, एंड मल्टीपोलैरिटी इज अ गुड साइन ऑफ द हेल्दी वर्ल्ड पोलिटिकल सिस्टम, ठीक है। मल्टीपोलैरिटी होनी जरूरी है, ठीक है। उसमें आप हमारा नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट का भी वो दे सकते हैं एविडेंस, कि हमारे फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर की विजन इतनी ब्रॉड थी कि हमने तभी मल्टीपोलर वर्ल्ड को विजन करना शुरू कर दिया था जब वर्ल्ड वॉर डाइपोलर है ना, जब रशिया और इसमें यूएसए में कोल्ड वॉर चल रहा था, तभी हमने अपने आप को प्रोजेक्ट कर दिया था कि फ्यूचर विल बी मल्टीपोलर, ठीक है। तो ऐसे आप रफ स्ट्रक्चर में पॉइंट्स इंक्लूड कर सकते हैं। देन इंडिया विश्व ग्रुप फिजिबल और नॉट, है ना, वेरी प्रैक्टिकल ऐसे कि इंडिया ऑलवेज टॉक अबाउट बीइंग अ विश्व गुरु, आवर प्राइम मिनिस्टर, आवर एवरी सिटीजन ऑफ द कंट्री वांट दैट इंडिया शुड बी अ विश्व गुरु एट अ पॉइंट ऑफ टाइम, है ना, वी शुड बी द वर्ल्ड लीडर, वी हैव दैट पोटेंशियल, वी ऑलवेज टॉक अबाउट यूएनएससी रिफॉर्म्स, डब्ल्यूटीओ रिफॉर्म्स, बिकॉज वी बिलीव दैट इंडिया इज नॉट गेटिंग ड्यू एडवांटेज या ड्यू अटेंशन एट द वर्ल्ड फोरम, ठीक है। तो अब ये बात करें इंडिया विश्व गुरु फिजिबल और नॉट, है ना, तो सिमिलर आप स्ट्रक्चर बनाएंगे, क्या ये फिजिबल है आने वाले टाइम में, येट इज नॉट फिजिबल, है ना। नोट में आप लेकुनास बताएंगे, शॉर्ट कमिंग्स बताएंगे जो इंडिया की है, लाइक हेल्थ के अंदर, एजुकेशन के अंदर, पॉलिटिकल सिस्टम्स के अंदर, ठीक है, टेक्नोलॉजी के अंदर, एग्रीकल्चर के अंदर, वहां पे आप लेकुनास बताएंगे कि कीपिंग इन माइंड दीज शॉर्ट कमिंग्स, इट इज नॉट फिजिबल कि इंडिया वुड बी अ विश्व गुरु इन अ कमिंग स्पैन ऑफ टाइम, बट फिजिबल में आप वही अचीवमेंट्स भी बताएंगे कि अर्लियर एग्रीकल्चर कॉन्ट्रीब्यूटेड 50%, बट नाउ वी आर मूविंग टुवर्ड्स मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज सेक्टर, एंड द मैन पावर इन एग्रीकल्चरल इज शिफ्टिंग टुवर्ड्स दीज सेक्टर्स, सो वी आर वर्किंग अपॉन स्किलिंग अवर मैन पावर, वी आर वर्किंग अपॉन डेमोग्राफिक डिविडेंड, अवर साइंटिफिक इंस्टीट्यूशन लाइक इसरो, IITs, IIMs, दीज काइंड ऑफ इंस्टीट्यूशन हैव बीन डूइंग वेल सिंस देयर फॉर्मेशन, है ना। बाबा एटॉमिक रिसर्च सेंटर हैज बीन द रिमार्केबल इंस्टीट्यूट रिगार्डिंग न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, तो वी आर ग्रोइंग, वी हैव डन वेल इन द पास्ट 70 years, एंड इट इज वेरी मच फिजिबल दैट वी वुड बी अ विश्व गुरु इन कमिंग 40 or 50 years, यू माइट टेक योर टाइम एज वेल, है ना, आप कोई भी टाइम प्रोजेक्ट वहां पे कर सकते, बट ऑलवेज एंड विद अ ऑप्टिमिस्टिक नोट, ऐसा एंड ना नहीं करना चाहिए कि इंडिया कैन नॉट बी अ विश्व गुरु, बिकॉज वी आर इंडियंस, वी ऑलवेज वॉन्ट दैट इंडिया शैल बी अ विश्व गुरु एट कमिंग पॉइंट ऑफ टाइम, ठीक है। तो बी ऑप्टिमिस्टिक, ऑप्टिमिस्टिक नोट पे हमेशा एंड करना अपना ऐसे पॉइंट, लेकिन आपको दोनों तरफ के बताने हैं, ठीक है।
देन वॉर अकर नॉट टू मेंटेन पीस बट टू शो सेल्फ माइट, है ना. वेन एवर देर इज वॉर एवरी कंट्री प्रोजेक्ट दैट दे आर पार्टिसिपेटिंग इन वॉर जस्ट टू मेंटेन पीस, है ना. जब वर्ल्ड वॉर्स हुई, जब भी हर कंट्री जो इन्वॉल्व था वो यही कहता था वी आर फाइटिंग वॉर टू मेंटेन द वर्ल्ड ऑर्डर, है ना. जब हमारे इंडिपेंडेंस मूवमेंट चल रही थी, वेन देयर वॉज डिलेमा रिगार्डिंग पार्टिसिपेटिंग इन वर्ल्ड वॉर्स ऑन द साइड ऑफ ब्रिटेन, देन देयर वर ऑलवेज आर्ग्यूमेंट्स फ्रॉम द ब्रिटिश लीडर्स दैट वी आर फाइटिंग दिस वॉर टू काउंटर दैट नाजीजम एंड फेसिज्म, वी आर इन support of democracy, but at the same point of time they were suppressing their own colonies. ठीक है, तो it is always a dilemma. वो हमेशा project करते हैं we are fighting for international rule based order and peace, जैसा USA हमेशा कहता रहता है ना. But indirectly they want to show their self mind. अब world unipolar से multipolar की तरफ move कर रहा है, तो what do you think कि USA इस चीज को पचा पा रहा है? नहीं पचा पा रहा है ना. China का rise उसको सहन नहीं हो रहा है, क्योंकि 20-30-40 साल पिछले उसी के कंट्रोल में थे. इट वॉज द मेन मैनिपुलेटर ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, ठीक है. बट अब उसकी माइट कम हो रही है. चाइना इंडिया जैसे कंट्री क्या है, दे आर प्रैक्टिसिंग देयर सॉवरेनिटी एट द हाईएस्ट लेवल. वी आर नॉट बाउंड बाय एनी अथॉरिटी ऑफ यूएसए. लाइक वी हैव साइंड S-400 डील विद रशिया बिसाइड द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ काटसा एक्ट, है ना, जो उसने सैंक्शन के लिए लगाया था. उसके बावजूद भी हमने डील को खारिज नहीं किया. तो वी आर प्रैक्टिसिंग अवर सॉवरेनिटी. तो ये चीजें यूएसए को अच्छे से हजम नहीं होती हैं, ठीक है. तो वो कितना ही कह ले कि मेंटेन करते हैं पीस, बट इट इज जस्ट टू प्रोजेक्ट सेल्फ माइट एंड टू मेक कीप द स्टेटस को ऑफ यूनिपोलर वर्ल्ड, ठीक है. देन हैज द नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट लॉस्ट इट्स रेलेवेंस इन मल्टीपोलर वर्ल्ड, ठीक है. ये 2017 में आपका ऐसे भी था. तो इसके लिए आपको एक तो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट की बैकग्राउंड पता होनी चाहिए कि इट वॉज द इनिशिएटिव ऑफ अवर फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर, है ना. उन्हीं के इनिशिएटिव पे बांडुंग कॉन्फ्रेंस जो हुई थी 1955 में, दे डिस्कस्ड अबाउट अ नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट. व्हेन कोल्ड वॉर वाज गोइंग ऑन, तो यूएसए वाज मेंटेनिंग इट्स मिलिट्री ब्लॉक लाइक नेटो, यू माइट हैव हर्ड, एंड रशिया वाज मेंटेनिंग इट्स मिलिट्री ब्लॉक वर्सोवा पैक्ट के नाम से, ठीक है. बट एट दैट टाइम इंडिया डिसाइडेड नॉट टू साइड विद एनी ऑफ दीज नेशंस, दो इट वाज अ डाइपोलर वर्ल्ड, बट India decided to be independent, to practice his international policy as an independent country. हम नहीं चाहते कि हम USA की side लें या Russia की side लें, ठीक है, Russia की side लें. तो अब ये कह रहा है कि has non-alignment movement lost its relevance. तो lost its relevance के point में आप ये बात कर सकते हैं कि non-alignment movement की जो meetings होती थी पहले, they were quite frequent, है ना, annual meetings होती थी. But if you observe the time of past decade, तो 5 decade के अंदर ही शायद बस 1-2 मीटिंग नाम की हुई है ना. और नाम के बारे में डिस्कशंस और नाम की जो पॉलिटिक्स है वो भी अब इतनी प्रोमिनेंट नहीं रही है ना. काफी कंट्रीज जो पार्टिसिपेट करते थे, अब इतनी पार्टिसिपेशन नहीं रही है. बट कोविड के टाइम पे और प्राइम मिनिस्टर टुक इनिशिएटिव टू ऑर्गेनाइज अ नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट मीटिंग, ठीक है. बट नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट हैड इट्स ओरिजिन एंड हैड इट्स विजन कि एज अ NAM, एज अ नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट पार्टनर, इंडिया विजन्ड वर्ल्ड एज अ मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑलवेज, ठीक है. अगर हम मल्टीपोलर वर्ल्ड का विजन नहीं रखते तो शायद हम भी रशिया या यूएसए में से किसी एक की साइड ले लेते, ठीक है. तो ऐसा नहीं है कि मल्टीपोलर वर्ल्ड के ग्रो होने में नाम की रेलिवेंस जा रही है, बल्कि नाम इज गेटिंग एम्बोल्डन्ड, क्योंकि नाम के ही बेसिक प्रिंसिपल्स के ऊपर वर्ल्ड इज मूविंग अलोंग, ठीक है. तो इन एसेज में यू हैव टू अंडरस्टैंड द बेसिक थीम, गिव द पॉइंट फ्रॉम बोथ द एस्पेक्ट्स एंड देन प्रेजेंट योर ओपिनियन, एंड ऑलवेज प्रेजेंट ओपिनियन ऑन द ऑप्टिमिस्टिक नोट, ठीक है. ये जरूर ध्यान रखना, ऑप्टिमिस्टिक नोट. देन कोट्स, ऑलवेज कोट शुड बी देयर, लाइक दिस इज वेरी फेमस कोट, व्हेन डिप्लोमेसी एंड्स वॉर बिगिंस, है ना. जहां डिप्लोमेसी खत्म होती है वहां लड़ाई शुरू होती है, ठीक है. तो कोट्स, 4-5 quotes आपको हर टॉपिक से रिलेटेड रखने हैं. देन प्रेजेंट चैलेंजेस, यू मस्ट बी अवेयर ऑफ द प्रेजेंट चैलेंजेस इन द वर्ल्ड अफेयर्स, है ना. इंटरनेशनल टेररिज्म इज अ मेजर चैलेंज, है ना. CCIT इंडिया ने फॉर्म किया था 1996 में, बट स्टिल देयर इज नो कॉन्करेंस ऑन दिस फिलोसफी, है ना.
India was always against the philosophy of good terrorism and bad terrorism. Western countries, what they used to say, when India talked about CCIT, they used to say that somewhere there is a good terrorism, somewhere there is a bad terrorism. But when 9/11 occurred, USA itself observed the face of the terrorism, then they learned that terrorism is a real menace to the world. India 20 साल से कहता आ रहा है कि भाई टेररिज्म पे लगाम लगाओ, टेररिज्म बहुत गलत है, बट कोई नहीं सुनता था. बट अब देखो ग्रेजुअली हर कॉन्फ्रेंस के अंदर टेररिज्म इज गेटिंग ड्यू इम्पोर्टेंस, क्योंकि वर्ल्ड आपको पता है आईएसआईएस वर्ल्ड ने देखा है ना, सब सारन अफ्रीकन जैसे लीबिया सूडान में जो हालात हैं वो सब ने देखे. अब जैसे लेबनन में क्राइसिस आया हुआ है, तो अफ्रीकन नेशंस में क्राइसिस काफी कॉमन रहता है, वेस्ट एशियन कंट्रीज के अंदर भी. और अफगानिस्तान में जो अभी इंसिडेंट्स हुए हैं, द ओवरकमिंग अप ऑफ तालिबान अगेन, ठीक है, तो इट इज द मेजर प्रोजेक्टर की वी हैव टू गिव ड्यू इम्पोर्टेंस टू टैकलिंग ऑफ टेररिज्म, है ना, टैकलिंग ऑफ टेररिज्म. तो सबसे बड़ा चैलेंज ये है, और इसके साथ चैलेंज ये भी है कि द वर्ल्ड नेशंस आर नॉट एबल टू हैंडल इट प्रॉपरली. तालिबान आए देख लो कितने महीने हो गए, 4-5 महीने हो गए, बट स्टिल देर इज नो डेवलपमेंट रिगार्डिंग दैट. मैनी नेशंस हैव इवन गिवन रिकॉग्निशन टू तालिबान, ठीक है. तो इट इज अ मेजर चैलेंज इन द वर्ल्ड. देन वर्ल्ड फूड प्रोडक्शन सिस्टम, है ना, वर्ल्ड फूड प्रोडक्शन सिस्टम. वी ऑलवेज टॉक अबाउट सस्टेनेबल डेवलपमेंट goals and the target is 2030. It has been kept by world countries only. Target is 2030 to achieve the sustainable development goals, but they cannot be achieved unless there is a holistic world food production system which is sustainable in itself. Sustainable in the terms of that every person in on this earth shall be able to access food, afford food and have food in its domain. ठीक है, सबके पास खाना होना चाहिए. एंड द प्रोडक्शन सिस्टम्स जो हैं, प्रोडक्शन सिस्टम भी सस्टेनेबल होने चाहिए. ऐसा नहीं है कि यू आर रिस्किंग रिसोर्सेज ऑफ द फ्यूचर जनरेशन, है ना, फ्यूचर जनरेशन के रिसोर्स रिस्क नहीं होने चाहिए. यूज वाटर होलिस्टिकली, पानी इरिगेशन जो भी है वो अच्छे से यूज होने चाहिए. फर्टिलाइजर वगैरह की जो यूसेज पोटेंसी है या मतलब एफिशियंसी है, दैट शुड बी एट द ऑप्टिमम. ठीक है, तो वर्ल्ड फूड प्रोडक्शन सिस्टम भी काफी होलिस्टिक होने चाहिए, जब जाके वी वुड मूव टुवर्ड सस्टेनेबल डेवलपमेंट. ठीक है, राइज ऑफ चाइना, इट इज अ क्वाइट अ मेनेस. मतलब चाइना इज ऑब्वियसली अ कंट्री ऑफ दिस वर्ल्ड, इज अ पार्टिसिपेटिंग कंट्री, बट द फिलोसफी सराउंडिंग चाइनीज पॉलिटिक्स इज अ स्टार्क पॉलिसी. ठीक है, वी डोंट एग्री विद दैट पॉलिसी एंड मैनी अदर नेशंस ऑल्सो डोंट एग्री, लाइक इट्स चेकबुक डिप्लोमेसी, है ना, दीज काइंड ऑफ कीवर्ड्स कैन बी यूज्ड बाय यू. चेकबुक डिप्लोमेसी की उधार में दे देता है चीजें, बट बाद में जो नेशंस है दे फाइंड देमसेल्व्स इन अ डेब्ट ट्रैप, लाइक केस ऑफ मालदीव्स. मालदीव्स को लास्ट में रियलाइज हुआ कि दे आर सिंकिंग अंडर द डेब्ट ऑफ चाइना. ठीक है, तो ऐसी डिप्लोमेसी चाइना चलता है, पाकिस्तान के साथ भी चल रहा है. पाकिस्तान इज नॉट रियलाइजिंग इट येट, बट ग्रेजुअली इट विल ऑल्सो रियलाइज दैट चाइना इज giving them loans just to create a burden on their economy, and finally if they won't be able to pay that money, China will capture their land or capture something which they desire. Like Sri Lanka ke case mein there was a high debt, Sri Lanka was not able to pay, to China ne kya kiya, 99 year ke lease pe unka Hambantota port le liya. Theek hai, वैसे Sri Lankans कहते हैं कि Hambantota port is not used for military purposes, but ऑब्वियसली ऐसी न्यूज आती है कि चाइना का और क्या इंटरेस्ट होगा हम्बनटोटा पोर्ट में, इट इज जस्ट एक्सपेंडिंग इट स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, है ना. तो राइज ऑफ चाइना इज ऑल्सो एन इश्यू फॉर वर्ल्ड. देन प्रोटेक्शनिस्ट पॉलिसीज, कोविड के अंदर वी हैव सीन कि यूएसए डिनाइड द सप्लाई ऑफ वैक्सीन टू अदर नेशंस, है ना, दे जस्ट वॉन्टेड टू सप्लाई टू देयर ओन सिटीजन, दे वर नॉट इन द फेवर ऑफ सप्लाइंग इट टू पुअर countries. Like African countries are very much poor, they don't possess technology to sophisticated technology to produce vaccines, so they need help, but USA at that time was not caring about their situation, and it was not empathetic enough to supply the vaccine. But at that time India took its point of Vasudev Kutumbakam and it supplied the vaccines to poor nation under vaccine मैत्री. ठीक है, इंडिया ने काफी अच्छा इनिशिएटिव लिया था एंड इंडिया वाज क्वाइट प्रेज्ड फॉर दैट. ठीक है, देन अल्ट्रा नेशनलिज्म इन सम कंट्रीज, इट इज राइजिंग.
इंडिया में भी कहते हैं थोड़ा बहुत इसका ट्रेंड देखने को मिल रहा है अंडर द प्रेजेंट गवर्नमेंट, बट फोर कंट्रीज के अंदर भी ये चीजें चल रही है। तो अल्ट्रा नेशनलिज्म कंसर्न क्यों है? बिकॉज वर्ल्ड वॉर टू वॉज द रिजल्ट ऑफ अल्ट्रा नेशनलिज्म विच वॉज शोन बाई जर्मनी एंड इटली। ठीक है, तो इट इज अ कंसर्न कि ये पहले वॉर का कारण बन चुका है, फ्यूचर में भी कहीं ये दिक्कत ना पैदा करते। ठीक है, देन पेंडेमिक्स ग्रोइंग। पेंडेमिक्स जब से ग्लोबलाइजेशन आया है, ग्लोबलाइजेशन के भी टॉक अबाउट पॉजिटिव पॉइंट्स, बट देर आर ऑब्वियसली नेगेटिव पॉइंट्स ऑफ इंटीग्रेशन ऑफ वर्ल्ड। अगर ग्लोबलाइजेशन नहीं होता है एट ए दिस पॉइंट, तो पेंडेमिक जहां ओरिजिनेट हुआ था सपोज चाइना में हुआ था, इतनी मूवमेंट नहीं होती लोगों की देशों के बीच में, इंटरनेशनल मूवमेंट वॉज नॉट देयर। इफ देर वॉज नॉट इंटरनेशनल मूवमेंट, तो पेंडेमिक स्प्रेड वुड हैव बीन लिमिटेड। ठीक है, हो सकता है सिर्फ इस रीजन में, साउथ एशियन रीजन में फैल के रह जाता, वेस्ट वगैरह में नहीं जाता। ठीक है, बट ड्यू टू इंटीग्रेटेड पॉलिटी, इंटीग्रेटेड इकोनॉमी, ग्लोबलाइजेशन, पेंडेमिक स्प्रेड टू द होल ऑफ द वर्ल्ड। ठीक है, देन ग्लोबल वैल्यू चेंज। ग्लोबल वैल्यू चेंज क्या है? इन ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड ऐसा नहीं होता कि एक ही जगह पे हर चीज मैन्युफैक्चर हो रही है। ठीक है, मे बी फॉर ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री वी माइट बी गेटिंग टायर्स फ्रॉम समवेयर अदर कंट्री, है ना, स्टेयरिंग मटेरियल वी माइट बी गेटिंग फ्रॉम सम अदर कंट्री। तो सेवरल रॉ मटेरियल्स कम फ्रॉम डिफरेंट कंट्रीज एंड वी असेंबल इट एट ए स्पेसिफिक लोकेशन। ठीक है, तो ग्लोबल वैल्यू चेंज डिपिक्ट दैट देयर इज नो सिंगल मार्केट प्रेजेंट नाउ, रॉ मटेरियल्स कम फ्रॉम सेवरल मार्केट्स एंड गेट असेंबल्ड समवेयर एल्स। ठीक है, तो ग्लोबल वैल्यू चेंज अब बन चुकी है। ऐसा नहीं है कि चाइना में अगर कोई दिक्कत आती है, चाइना में इकोनॉमी क्रैश करती है, तो इट वुड हैव इट्स इम्पैक्ट ऑन होल ऑफ द वर्ल्ड, या जिन भी कंट्रीज के साथ उसका ट्रेड है, इट विल हैव ड्रास्टिक इम्पैक्ट, है ना। क्योंकि पेंडेमिक के टाइम पे, कोविड के टाइम पे, वी सप्लाई एपीआई जो है हमारे एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, वी इम्पोर्ट इट फ्रॉम चाइना। मेजोरिटी इम्पोर्ट कहाँ से आता है? चाइना से। ठीक है, और पेंडेमिक में मेडिसिन वर रिक्वायर्ड, है ना, मेडिसिन वर रिक्वायर्ड एट ए हायर स्केल की, सारी पॉपुलेशन को रिक्वायरमेंट थी मेडिसिन की, बट चाइना में प्रोडक्शन बंद था, लॉकडाउन था, हर चीज थी, तो एपीआई कहाँ से आएंगे? एपीआई नहीं आएंगे तो इंडियन कंपनीज हाउ विल दे मैन्युफैक्चर फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स? ठीक है, तो हम चाइना के बिना वी वर नॉट एबल टू मैन्युफैक्चर दीज प्रोडक्ट। तो बाद में इसलिए आवर प्राइम मिनिस्टर टुक द इनिशिएटिव ऑफ आत्मनिर्भर भारत, कि ऐसे ग्लोबल वैल्यू चेन्स पे हम डिपेंड नहीं रह सकते कि कुछ भी दिक्कत आ जाए तो इंडिया एकदम मतलब मजबूर हो जाए कि हमें हमारी प्रोडक्शन ही नहीं हो रही है। तो फॉर दैट पर्पज आत्मनिर्भर भारत वॉज इनिशिएटेड। ठीक है, देन माइग्रेशन इश्यूज। आपको पता है रेफ्यूजी इशू काफी दिन से चलता आ रहा है ना, एसाइलम वगैरह के लिए लोग काफी अप्लाई करते हैं, एंड नाउ द ट्रेंड ऑफ क्लाइमेट रेफ्यूजीज ऑल्सो इंक्रीजिंग। ठीक है, क्लाइमेट रेफ्यूजी ट्रेंड पे इंक्रीज हो रहा है, क्लाइमेट चेंज हो रहा है, तो मैनी आइलैंड नेशंस आर सिंकिंग, है ना, मैनी एडवर्स कंडीशंस लाइक हीट वेव एंड कोल्ड वेव्स आर प्रिवेलिंग। तो पीपल हु आर थिंकिंग दैट देयर कंट्रीज वर्स इफेक्टेड बाय क्लाइमेट चेंज, दे आर मूविंग टुवर्ड्स वेस्टर्न कंट्रीज लाइक यूरोप एंड अमेरिका, दे आर नोन एज क्लाइमेट रेफ्यूजीज। बट प्रेजेंटली वर्ल्ड हैज नॉट टेकन एनी इनिशिएटिव टू डिफाइन क्लाइमेट रेफ्यूजी और डिफाइन एनी लॉ और प्रोटोकॉल to cater to the requirement of these climate refugees. ठीक है, ऐसी कोई term मतलब अभी तक अच्छे से define भी नहीं की गई है, और जो law on refugee है 1950 जो convention है UN की on refugee, उसमें भी कोई अभी तक proof या ठोस वो definition इनको लेके या ठोस कोई solution इनके लिए नहीं तैयार किया गया। ठीक है, then climate change, obviously Paris climate deal और ये सब convention चलती आ रही है। Then new fronts of warfare, ये सबसे बड़ा चैलेंज है, न्यू फ्रंट्स ऑफ वॉरफेयर, जैसे साइबर वॉरफेयर, है ना। नाउ कन्वेंशनल वॉरफेयर इज डिक्लाइन, कन्वेंशनल वॉर काफी अब रेयर हो चुके हैं। कंट्रीज नो दैट वेन दे गो टू कन्वेंशनल वॉरफेयर देर इज अ ह्यूज लॉस फ्रॉम बोथ साइड, है ना, दोनों साइड पे बहुत काफी लॉस होते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर का, लोगों का। सो दे आर मूविंग टूवर्ड साइबर वॉरफेयर इन विच द मैन पावर इज प्रिजर्व एंड द लॉस कैन बी एट ए हायर स्केल। क्योंकि एग्जाम्पल क्यूडनकुलम जो न्यूक्लियर पावर प्लांट था हमारा, क्यूडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट वॉज हैक्ड। ठीक है, इट वॉज न्यूज की इट वॉज हैक्ड बाई चाइनीज ऑफिशियल्स या चाइनीज गवर्नमेंट वॉज
in that key it was participating in the hacking of Kudankulam nuclear plant. But you see, there was not any disaster. We took the protective measures fast. Theek hai? So there was no disaster. But you can imagine, if someone is able to hack our nuclear plant, and if he is able to hack, he might misfunction whole of the nuclear plant, and nuclear plant mein agar koi bhi tragedy hoti hai, you can imagine its impact. Wo Hiroshima Nagasaki ke impact aaj bhi dekhne ko mil rahe hain. To nuclear plant ki hacking hona koi choti moti baat nahi, it is a matter of grave concern, hai na. To aage cyber warfare hi hoga, jo major critical infrastructure hain, other countries would target those structures, ताकि हमारा जो पूरा सिस्टम है वही ब्लॉक हो जाए, है ना. तो जब साइबर वॉरफेयर से वो अपनी रणनीति, अपनी पॉलिसी को अंजाम दे देंगे, then they will attack the country, क्योंकि उस टाइम पे हम कुछ करने लायक भी नहीं बचेंगे, जब हमारे कम्युनिकेशन सिस्टम ही हैक हो चुके हैं. ठीक है, तो न्यू फ्रंट्स ऑफ वॉरफेयर जो खुल रहे हैं, दे आर ऑल्सो अ चैलेंज इन इंटरनेशनल अफेयर्स. देन सोल्यूशन, वही जैसे इंटरनेशनल कोऑपरेशन, ऑब्वियसली क्लाइमेट चेंज या रेफ्यूजी वाले मैटर में हमें चाहिए. ठीक है, सस्टेनेबल वर्ल्ड फूड प्रोडक्शन चाहिए, है ना, प्रोडक्शन सिस्टम जो है, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो है, है ना, डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, हर सिस्टम में हमें क्या चाहिए, सस्टेनेबिलिटी. टैकलिंग क्लाइमेट चेंज, ताकि क्लाइमेट रेफ्यूजी वाली सिचुएशन को अभी से रोका जा सके, आगे नहीं रोक पाएगी. Holistic international refugee laws. There is no particular law which can be said that it is a comprehensive law which is defining every aspect of refugee, and it is also defining how to intake refugees or how to reject their applications or anything else like that. ठीक है, तो refugee law पे अभी तक world consensus इतना सही नहीं है. ठीक है, क्योंकि refugee movement जो है, it is, मतलब क्या कहें, इट इज नॉट इक्वल, है ना. सब रेफ्यूजी बन के कहाँ जाना चाहते हैं, यूरोप या अमेरिका में. ठीक है, तो दे आर मेजर डेस्टिनेशन कंट्रीज फॉर रेफ्यूजीज, तो उन्हें खास करके प्रॉब्लम होती है कि ये लोग हमारे पॉपुलेशन पे बर्डन बन सकते हैं आने वाले टाइम के ऊपर. ठीक है, देन यूएनएससी रिफॉर्म्स. ठीक है, यूएनएससी रिफॉर्म्स पे हमेशा नजर रखना, बिकॉज इंडिया इज, मतलब कई साल से क्या कर रहा है, इंडिया इस मूवमेंट पे जा रहा है कि, और भी कंट्रीज हैं साथ में, है ना, इस मूवमेंट पे जा रहा है कि वी शुड बी एबल टू गेट अ परमानेंट सीट इन द यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल. वी हैविंग दैट पोटेंशियल बिकॉज वी आर बीइंग द लार्जेस्ट पॉपुलेशन कंट्री इन कमिंग टाइम, है ना, आने वाले टाइम में लार्जेस्ट पॉपुलेशन हो जाएगी, फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी. अभी तक हम थे वो, थोड़ा कोविड की वजह से कॉन्ट्रैक्शन आ गया, बट अभी भी थोड़े दिन बाद हम ही हो जाएंगे फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी. ठीक है, और रोल ऑफ इंडिया, इंडिया इज अ मेजर कॉन्ट्रीब्यूटर टू पीस कीपिंग फोर्सेज, है ना. तो यूएन के किसी भी इनिशिएटिव में इंडिया ने हमेशा एक्टिवली पार्टिसिपेट किया है. ठीक है, एंड इंडिया इज ऑल्सो बींग द फाउंडर मेंबर ऑफ यूनाइटेड नेशन. ठीक है, शुरू से ही मेंबर रहा है इंडिया. तो यूएनएससी में वी आर प्रोजेक्टिंग दैट वी आर मच केपेबल ऑफ बींग अ परमानेंट मेंबर. तो यूएनएससी रिफॉर्म्स आप देखो, 1945 में यूएनएससी बना था, उसके बाद आज तक कोई रिफॉर्म उसमें नहीं हुआ है. अफ्रीका की देयर इज नो रिप्रेजेंटेशन. इतना बड़ा कॉन्टिनेंट है अफ्रीका, फिर भी यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में देयर इज नो रिप्रेजेंटेशन फ्रॉम अफ्रीका. तो इट इज अ मैटर ऑफ ग्रेव कंसर्न. एक तो वहां पे पुअर कंट्रीज है, फिर उनका कोई वोट या से भी नहीं है सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर. तो ये रिफॉर्म्स आने वाले टाइम पे बहुत जरूरी है. ठीक है, देन WTO रिफॉर्म्स, है ना, WTO रिफॉर्म्स की भी मांग करता है इंडिया. इंडिया का जो ये MSP वाला सिस्टम है, फूड स्टॉक, उस पर डेवलप्ड कंट्रीज ऑब्जेक्शन उठा रहे हैं कि ये बंद होना चाहिए, बट इंडिया इज डिमांडिंग कि वी हैव अ मेजोरिटी ऑफ पॉवर्टी पॉपुलेशन एंड वी नीड टू सब्सिडाइज द डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फूड ग्रेन्स, है ना. हमें सब्सिडी देने कंपलसरी है, हम नहीं अफोर्ड कर सकते, हमारी पॉपुलेशन इतनी पुअर है ना, बिलो पॉवर्टी लाइन काफी पॉपुलेशन है हमारी. तो इसके लिए परमानेंट सॉल्यूशन WTO ही निकाले. डेवलप्ड कंट्रीज तो उठ के कह देते हैं कि सब्सिडी मत दो, बट डेवलप्ड कंट्रीज खुद सब्सिडी देते हैं और खुद की बात पे वो क्या कर देते हैं, इस चीज को नकार देते हैं. ठीक है, तो ये इश्यूज हैं WTO के अंदर भी, रिफॉर्म हमें चाहिए. डिपेंडेंट ऑन USA, है ना. अब USA ने सपोर्ट खींच लिया WTO से, तो WTO के जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन कमिटी है,
इट वॉज नॉट फॉर्म्ड, आई थिंक इट इज नॉट फॉर्म्ड येट ऑल्सो, है ना। तो वहां पे डिस्प्यूट रेजोल्यूशन अब कहाँ लेके जाए कंट्रीज जब कमेटी फंक्शन नहीं कर रही अच्छे से। तो यूएसए पे मेजरली डिपेंडेंट है ग्लोबल इंस्टीट्यूशन, ठीक है, ग्लोबल इंस्टीट्यूशन। न्यूक्लियर डिसआर्मामेंट बातें हो रही हैं कई साल से, बट रिसेंटली एक रिपोर्ट आई थी उसमें कहा गया था कि न्यूक्लियर जो न्यूक्स हैं, जो स्टॉक पाइल्स हैं, दे आर इनफैक्ट इंक्रीजिंग रादर देन डिक्रीजिंग, ठीक है। तो इसके लिए भी कई कन्वेंशन आई हैं, बट देर इज नो सिंगल कन्वेंशन जो हर कंट्री ने साइन की हो, ये डिमांड की हो कि देर शुड बी कंप्लीट डिसआर्मामेंट, ठीक है। रीजनल इक्विटी होनी चाहिए, डेवलपमेंट वगैरह पे ध्यान देना चाहिए कि ऐसा नहीं है कोई एरिया ज्यादा डेवलप है कोई एरिया कम डेवलप है। इंटरनेशनल रूल्स बेस्ड ऑर्डर जो हम हमेशा कहते रहते हैं, इंडो पैसिफिक स्ट्रेटजी में भी यूएस और इंडिया हमेशा इस चीज पे फोकस करते हैं कि देयर शुड बी इंटरनेशनल रूल्स बेस्ड ऑर्डर। चाइना के जो माइट हम साउथ चाइना सी में देखते हैं ऐसे मनमानी नहीं चलेगी, है ना। कुछ रूल्स हैं और उन्हीं रूल्स के अकॉर्डिंग वर्ल्ड अफेयर्स चल सकते हैं। देन वॉइस टू स्मॉल नेशंस, है ना, अटलांटिक पैसिफिक ओशन में जैसे वनुआटू कंट्री है ना, ऐसे ऐसे कई आइलैंड्स हैं, छोटे छोटे कंट्रीज हैं जिनका कोई पूछता नहीं है कि क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, ना। तो उनकी भी वॉइस वर्ल्ड अफेयर्स में होनी चाहिए, ठीक है। देन सम इम्पोर्टेंट पॉइंट्स यू शुड कीप इन योर माइंड व्हाइल राइटिंग द एसे, अवॉइड मेकिंग एनी काइंड ऑफ वर्ल्ड मैप, ठीक है। तो ये चीज ध्यान रखना कि मैप नहीं बनाना है एसे के अंदर, ठीक है। जीएस के आंसर्स में आप मैप बना लो, डायग्राम बना लो, अच्छी बात है, अच्छे नंबर मिलते हैं, बट एसे के अंदर ऐसी कोई डायग्रामेटिक रिप्रेजेंटेशन नहीं शो करनी है, ठीक है। ऐसे आपका पैराग्राफ फॉर्म में एज इट इज होना चाहिए, वहां पे कोई टेबल, कोई ग्राफ, कोई मैप रिप्रेजेंटेशन, प्लीज अवॉइड एनी सच थिंग्स, ठीक है। अवॉइड ओवर क्रिटिसिज्म और ओवर प्रेजिंग ऑफ एनी पॉलिसी, ठीक है। कोई भी पॉलिसी को ओवर क्रिटिसाइज मत करो, लाइक हमारी एक्ट ईस्ट पॉलिसी, लुक वेस्ट पॉलिसी, कोई भी पॉलिसी अगर आपको लगता है कि थोड़ा उसमें कमी है तो आप क्रिटिसाइज कर सकते हो, बट एकदम उस पर ओवर फोकस मत करो कि ये तो एकदम खत्म है या ऐसी है। तो इन चीजों का भी ध्यान वहां पे रखना आपको, ठीक है। यूज डिसेंट टर्म्स वेल रेफरिंग टू नेशंस एज यूज्ड इन वर्ल्ड अफेयर। देखो ये चीज मैंने क्यों इंक्लूड करी, कभी भी आप व्हेन यू रीड द एडिटोरियल रिगार्डिंग द इंटरनेशनल अफेयर्स यू वुड बी ऑब्जर्विंग दैट व्हेन द ऑथर इज रेफरिंग टू इंटरनेशनल रिलेशन व्हाट इज यूज्ड टू से दैट New Delhi said this, है ना? He doesn't say कि India said this. What does he say? New Delhi said this. या Moscow responded like this, है ना? Washington responded like this. तो जब भी आप international affairs में essay लिखने जा रहे हैं तो हमेशा ये ध्यान रखिए कि countries को आपको उनकी opinion represent करनी है तो it is better to represent through the capital, है ना? कि New Delhi's policy of looked east, ठीक है, India's policy नहीं, New Delhi's policy, क्योंकि जो foreign ministry होती है वो आपके generally हर country में क्या है capital में ही established होती है और main जो administration का part वो होती है, ठीक है। तो हर policy कहाँ से बन के आती है, capital से। तो international affairs में countries का नाम लेने की बजाय they use capitals for the reference, ठीक है। तो काफी अच्छा impression जाता है जब आप foreign diplomatic language में आप अपने ऐसे वो depict करते हो, ठीक है। देन लिंकेज बिटवीन रिलेशन विद वन कंट्री विद इट्स इफेक्ट ऑन अदर्स, ठीक है। तो जैसे इंडो चाइना रिलेशंस हैं, दे आर नॉट जस्ट इंडो चाइना रिलेशन, दे इंपैक्ट होल ऑफ साउथ एशिया, ठीक है। उनके रिलेशन से पूरा साउथ एशिया अफेक्ट होता है। तो ऐसे अगर कंट्री के रिलेशन आप ऑब्जर्व कर रहे हो तो उसमें और कंट्रीज पे जो इम्पैक्ट होने वाला है उसको भी थोड़ा डिस्कस करना चाहिए, ठीक है। तो ये कुछ पॉइंट आपको इंटरनेशनल अफेयर्स के रेफरेंस में याद रखना है। देन सेकेंड पार्ट इंटरनल सिक्योरिटी, ठीक है। इंटरनल सिक्योरिटी, अब इंटरनल सिक्योरिटी में भी बेसिक स्टैटिक नॉलेज आपकी क्लियर होनी चाहिए। व्हाट आर द सेंट्रल एजेंसी इन्वॉल्व्ड in ensuring internal security, what are the basic challenges which are faced since independence which are still prevailing, या current जो challenges है वो क्या है internal security के। तो ये सब static portion आपका clear होना चाहिए और current happenings जो हो रही है, like आज जो headline थी द हिंदू की, in Gadchiroli district of Maharashtra there was a
ऑपरेशन इन विच 26 नक्सलाइट्स वर किल्ड, है ना, ऐसा कुछ न्यूज थी। तो ये जो अकरेंस हो रही है नक्सलाइट इज ऑल्सो इंटरनल सिक्योरिटी इश्यू। तो करंट हैपनिंग्स और स्टैटिक पोर्शन नॉलेज आपकी पूरी की पूरी इसमें रहनी चाहिए, ठीक है। रीड अबाउट ऑनगोइंग इश्यू क्या चल रहे हैं, है ना, पास्ट इश्यूज क्या रहे हैं इंटरनल सिक्योरिटी में, और सिक्योरिटी एजेंसीज कौन सी हैं, लाइक रो है, आईबी है ना, आईटीबीपी, बीएसएफ। तो ये सिक्योरिटी एजेंसीज के बारे में आपको पता होना चाहिए, ये आपका GS3 का भी ऐसे है। तो जो भी टॉपिक हम आज डिस्कस कर रहे हैं उसकी मेन जो बेसिक नॉलेज है यू विल गेट इट फ्रॉम द जनरल स्टडीज प्रिपरेशन, ठीक है, वो आपको वहां से मिल जाएगी, जो क्योंकि आप उनके लिए भी ये चीजें तैयार करने वाले हैं, ठीक है। देन कवर सेवरल डायमेंशन सच एज साइबर वॉरफेयर, रिसेंट सिविल सोसाइटी वॉरफेयर, ठीक है। रिसेंटली एक या दो दिन पहले अवर NSA प्रोजेक्टेड अ न्यू फ्रंट ऑफ वॉरफेयर, जैसे मैं हमेशा न्यू फ्रंट ऑफ वॉरफेयर की बात करता रहता हूँ, अब कन्वेंशनल वॉरफेयर इज नॉट इन द मतलब ट्रेंड, नेशंस आर ट्राइंग टू डेवलप न्यू एरियाज वेयर दे कैन इंक्रीज द डिस्टेबिलिटी अमंग द नेशंस। तो अवर NSA इज प्रोजेक्टेड दैट न्यू डायमेंशन ऑफ वॉरफेयर इज सिविल सोसाइटी वॉरफेयर, की नेशंस आर फंडिंग NGOs एंड NGOs आर ट्राइंग टू क्रिएट अनरेस्ट इन द कंट्री थ्रू कंटिन्यूअस प्रोटेस्ट, है ना, कंटिन्यूअस प्रोटेस्ट। तो ये नया टर्म क्या दिया NSA ने, सिविल सोसाइटी वॉरफेयर। तो ये न्यू डायमेंशन भी आप अपने इंटरनल सिक्योरिटी में इंक्लूड कर सकते हो, ठीक है, कि NGOs को फंड करके फॉरेन नेशंस आर ट्राइंग टू क्रिएट अनरेस्ट इन अदर नेशंस, ठीक है। देन मेक अ रफ स्ट्रक्चर, ये तो आपको बनाना ही है हर ऐसे में। रिलेट इंटरनल सिक्योरिटी इशू टू अदर एस्पेक्ट, ठीक है। इंटरनल सिक्योरिटी सिर्फ सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखा जाता, इट इम्पैक्ट सोसाइटी। अगर आपका कम्युनलिज्म ज्यादा बढ़ रहा है, ये सिर्फ सिक्योरिटी चैलेंज नहीं है, इट ऑल्सो थ्रेटन्स द सोशल कोहेजन, लोगों में डर बना रहेगा, जो सोसाइटी की वैल्यूज है दे विल नॉट बी प्रिजर्व, है ना, सोसाइटी एज अ सोसाइटी काम करेगी ही नहीं जब इतना डर लोगों के अंदर होगा, ठीक है। इकोनॉमी पे इफेक्ट होगा, कंपनीज रेजिस्ट, दे आर रेजिस्टिंग टू एस्टेब्लिश देयर प्लांट्स और मशीनरी इन द स्टेट्स और इन द नेशन वेयर इज देयर इज कंटिन्यूअस अनरेस्ट, है ना। अफ्रीका के जो कंट्रीज है लाइक सूडान है, इथियोपिया वगैरह, वहां पे कितनी कंपनीज जाती है, कोई कंपनी जाना वहां पे पसंद नहीं करती, है ना। तो ऐसे ही हरियाणा के अंदर अभी जैसे जाट एजिटेशन हुआ था उस टाइम पे, तो उस टाइम पे कई कंपनियों ने एप्रिहेंशन दिखाया था कि हम हरियाणा में नहीं रह सकते, है ना, ऐसे मतलब कई काफी शोरूम्स जला दिए गए थे, पब्लिक प्रॉपर्टी को डैमेज हुआ था। ऐसे फैक्टर्स जो है वो आपकी इकोनॉमी को भी अफेक्ट करते हैं, ठीक है, पोलराइजेशन क्रिएट करते हैं पॉलिटिक्स के अंदर, सोसाइटी के अंदर, है ना, एजुकेशन इफेक्ट होती है इन चीजों के कारण। तो और एस्पेक्ट्स को भी आपको रिलेट करना है इन इश्यूज को, ठीक है। देन थीम्स जैसे मैनेजमेंट ऑफ इंडियन बॉर्डर डिस्प्यूट्स अ कॉम्प्लेक्स टास्क, है ना, इंडियन बॉर्डर डिस्प्यूट्स हैं, आपको पता है इंडो पाकिस्तान इशू रहे हैं, इंडो बांग्लादेश इशू रहे हैं, इंडो म्यांमार इशू रहे हैं, इंडो चाइना इशू तो रिसेंटली आपने देखा ही है, गलवान इशू और ले में जो भी चल रहा है, ठीक है, अरुणाचल में भी कई बार इनकर्जन देखा गया है इस चीज पे। तो इंडियन बॉर्डर डिस्प्यूट ये कहना चाह रहा है ऐसे में, इट इज अ कॉम्प्लेक्स टास्क। देखो कॉम्प्लेक्स टास्क तो है ही, है ना, कॉम्प्लेक्स टास्क कैसे है, एक तो जो बॉर्डर है इंडिया की दे आर रिजिड टेरेन, है ना, जो टेरेन है वो बड़ा उबड़ खाबड़ है ना, इट इज नॉट अ प्लेन टेरेन कि जहां पे वी कैन जस्ट प्लेस द वायर्स एंड वी कैन प्लेस द इंफ्रास्ट्रक्चर इन अ सिंपल मैनर, इट कैन नॉट बी प्लेस्ड, है ना, इतने माउंटेन्स है, रगेड टेरेन है, तो ये वायर इंफ्रास्ट्रक्चर और जो प्रॉपर बॉर्डर इंफ्रास्ट्रक्चर है दैट कैन नॉट बी इस्टेब्लिश, सबसे पहला फैक्टर तो यही है। दूसरा फैक्टर हमें ओपन बॉर्डर्स, है ना, ओपन बॉर्डर्स, जैसे नेपाल के साथ हमारी ओपन बॉर्डर है, भूटान के साथ ओपन बॉर्डर है, म्यांमार के साथ भी 16 किलोमीटर तक हमारा एग्रीमेंट है कि मूवमेंट फ्री रहेगी। तो ऐसे जो ओपन बॉर्डर्स हैं वहां पे इंसर्जेंसी के चांसेस काफी ज्यादा रहते हैं, है ना, ओपन बॉर्डर्स। देन ड्रग मैनेज जो है लाइक गोल्डन ट्राइंगल एंड गोल्डन क्रिसेंट, वो गोल्डन ट्राइंगल एंड गोल्डन क्रिसेंट आर प्रेजेंट ऑन वेस्ट एंड ईस्ट साइड ऑफ द इंडियन बॉर्डर, तो वहां से ड्रग का जो सप्लाई है वो भी, ड्रग्स एंड आर्म्स आर सप्लाइड वेरी
क्विकली, क्योंकि ओपन बॉर्डर है, ड्रग रैकेट वहां पे चलते हैं, बॉर्डर कन्वेंशनल हम बना नहीं सकते, तो दीज आर इंटरलिंक्ड इश्यूज, है ना। तो इसलिए हमारी गवर्नमेंट ने क्या चलाया, कॉम्प्रिहेंसिव इंटीग्रेटेड बॉर्डर मैनेजमेंट सिस्टम, CIBMS जिसको हम कहते हैं। इन दिस दे आर ट्राइंग टू प्लांट लाइक थर्मल इमेजिंग होनी चाहिए, है ना, सेंसिटिव कैमराज, कैमराज बॉर्डर के ऊपर हों, इलेक्ट्रिक वायरिंग, लेजर, लेजर फेंसिंग बनाने की सोच रहे हैं ना। बोल्ड QIT नाम से एक प्रोजेक्ट है ऑन इंडो बांग्लादेश बॉर्डर, है ना। तो ये स्टेप्स लिए जा रहे हैं ताकि इंडियन बॉर्डर डिस्प्यूट्स को मैनेज किया जा सके। दूसरा कॉम्प्लेक्स इश्यू इसमें क्या आता है, हिस्टोरिकल एग्रीमेंट्स, है ना, हिस्टोरिकल एग्रीमेंट्स। चाहे कोई भी इशू उठा लो आप, इंडो पाकिस्तान डिस्प्यूट, इंडो नेपाल डिस्प्यूट, इंडो चाइना डिस्प्यूट, इंडो म्यांमार डिस्प्यूट, दे आर ऑलवेज गवर्न्ड बाय हिस्टोरिकल एग्रीमेंट्स विच वर नॉट इंटरप्रेटेड इन अ कॉम्प्रिहेंसिव मैनर, है ना। उस टाइम पे ब्रिटिश रूल्ड मेजोरिटी ऑफ द सब कॉन्टिनेंट, तो उस टाइम पे जो उन्होंने कह दिया, इट वॉज एग्रीएबल बाय एवरी पार्ट ऑफ द सब कॉन्टिनेंट बिकॉज दे वर रूलिंग द मोस्ट ऑफ द पार्ट, है ना, तो किसी को क्या दिक्कत होगी। बट एज सून एज वी गोट इंडिपेंडेंस, पाकिस्तान वॉज सेपरेटेड, चाइना गोट इंडिपेंडेंस, म्यांमार गोट इंडिपेंडेंस, तो ये जो हिस्टोरिकल एग्रीमेंट्स है, दे वर पुल्ड इन टू द क्वेश्चन मार्क, ठीक है। एवरी कंट्री वॉन्टेड टू एक्सपेंड इट्स डायमेंशन एंड दे वर नॉट बींग एक्सेप्टेबल टू दीज हिस्टोरिकल एग्रीमेंट। तो सबसे बड़ी बात है कि जो कोलोनाइजेशन है, इट वॉज द रूट कोज ऑफ बॉर्डर डिस्प्यूट, है ना, सिर्फ इंडियन रिलेशन में नहीं, हर रिलेशन में, है ना, वर्ल्ड के किसी भी एस्पेक्ट को ऑब्जर्व करो तो कॉलोनाइजेशन ने जितने बॉर्डर डिस्प्यूट्स क्रिएट किए हैं उतना किसी ने नहीं क्रिएट किया। तो ये कॉम्प्लेक्स टास्क है मैनेजिंग इंडियन बॉर्डर डिस्प्यूट्स, ठीक है। तो ये सारे फैक्टर आप उसमें गिना सकते हो। देन आप अपनी तरफ से ये ओपिनियन भी दे सकते हो कि कॉम्प्लेक्स टास्क नहीं है, है ना, उसमें ये ओपिनियन दे सकते हो कि इंडिया इज अ मेजर साइंस ड्रिवन कंट्री, है ना, विद हेल्प ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी वी कैन ऑलवेज मूव टूवर्ड्स इनोवेटिव solution if we invest properly in research and development, ठीक है। We can take help from foreign nations, we can take examples from foreign nations like Israel. Israel ने अपने borders को इतना अच्छे से manage किया हुआ, तो we can learn from them. तो हो सकता है complex task हमारी खुद की administrative और political issues ने बना रखा हो ना इतना, है ना। तो कोई भी point of view आप अपना रख सकते हैं, but बतानी दोनों चीजें आपको वहां पे हैं। Then cyber use is a great challenge to internal security. ठीक है, cyber use पिछले 10-15 साल में आपको पता है, it is growing, है ना, growing. ये खुद में एक challenge है because low digital awareness है हमारी population में, है ना, social media जो है हम चला लेते हैं but we are not aware कि कैसे कैसे impact ये create कर सकता है। तो cyber use, dark web से weapons and drugs are easily supplied. ठीक है, डार्क वेब के रैकेट्स काफी पकड़े भी गए हैं। तो साइबर यूज इज अ मेजर चैलेंज टू इंटरनल सिक्योरिटी, क्योंकि आजकल सब ऑनलाइन मिल जाता है ना, ऑनलाइन मिल जाता है। जैसे वो क्राइस्ट चर्च वाला इंसिडेंट था, है ना, उसने क्या किया था, FB लाइव वीडियो चला दी थी, है ना, टेररिस्ट अटैक था, लोन वुल्फ अटैक था, और उसने क्या किया, लाइव स्ट्रीमिंग की। तो ऐसा पहले कभी वर्ल्ड के अंदर नहीं देखा गया था। तो ऐसे जो इंसिडेंट है, सोशल मीडिया की हेल्प से या साइबर की हेल्प से, दे कैन मैनिपुलेट अदर पीपल इन द वर्ल्ड विच आर सेंसिटिव, है ना, विच कैन इजीली मूव टुवर्ड्स टेररिज्म, है ना। तो ऐसी चीजें, और जब टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन लाइक ISIS, अलकायदा, दे आर मेकिंग देयर ऑर्गेनाइजेशन एज अ साइबर फ्रेंडली ऑर्गेनाइजेशन, जिससे वो दे कैन कैप्चर मेजोरिटी ऑफ द पीपल इन द वर्ल्ड। अब उन्हें जगह जगह जाके लोगों के साथ इंटरेक्शन करने की जरूरत नहीं है, दे कैन रिक्रूट देम थ्रू ऑनलाइन मोड, ठीक है। जैसे फैमिली मैन आपने सीरियल देखा होगा, उसमें भी ऐसा इशू दिखाया गया, ठीक है। तो साइबर से उनको भी काफी हेल्प मिल रही है आजकल, ठीक है। तो इट इज ऑब्वियसली अ ग्रेट चैलेंज। देन क्यूमुलेटिव चैलेंजेस टू इंटरनल सिक्योरिटी, इंटरनल सिक्योरिटी के चैलेंजेस क्या, आपको पता है, कॉम्प्लेक्स बॉर्डर्स, है ना, फिर साइबर यूज एक चैलेंज है, कम्युनलिज्म चैलेंज है, रीजनलिज्म, तो काफी फैक्टर हैं जो हमारे इंटरनल सिक्योरिटी के लिए चैलेंज प्रोड्यूस करते हैं, ठीक है। देन एब्सोल्यूट इंटरनल सिक्योरिटी इज अ मिथ, है ना, ये कोट है, कोट की फॉर्म में भी आपको ऐसे दिया जा सकता है, ठीक है, कि किसी ने कहा था एब्सोल्यूट इंटरनल सिक्योरिटी इज अ मिथ। व्हाई इट इज अ मिथ, बिकॉज
doesn't matter how much you try, there will always be there will always be some kind of inequality in the nations. ठीक है, कितना ही आप ट्राई कर लो, कुछ ना कुछ फ्रैक्शन या कुछ ना कुछ परसेंटेज इनइक्वालिटी तो परसिस्ट करेगी ही. मे इट बी इन टर्म्स ऑफ सोशल इश्यूज, मे इट बी इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिकल फैक्टर्स और एनी अदर फैक्टर, है ना. आप हो सकता है इकोनॉमिकली सबको बराबर कर दो, बट सोशली जो कास्ट सिस्टम है हमारा आपको पता ही है. अमेरिका जैसे डेवलप्ड कंट्रीज में भी देर इज स्टिल डिफ्रेंशिएशन अमंग व्हाइट मैन एंड ब्लैक मैन, है ना. रेसिज्म अभी भी वहां पे प्रिवेलेंट है. ऐसे ही कास्टिज्म हमारे यहाँ से नो बडी कैन प्रोजेक्ट की कब ये खत्म होगा, है ना. तो हमेशा इनइक्वालिटी तो रहेगी, सोशल टर्म्स में रह सकती है, इकोनॉमिकल टर्म्स में रह सकती है ना, पॉलिटिकल टर्म्स में रह सकती है, किसी भी टर्म्स में. तो आप हमेशा कभी भी प्रॉपर इक्विटी आप नहीं इन्फ्यूज कर सकते अपने कंट्री के अंदर. कुछ ना कुछ इनइक्वालिटी तो वहां पे रहेगी ही रहेगी, ठीक है. तो इसलिए दिस इज सेड कि एब्सोल्यूट इंटरनल सिक्योरिटी इज अ मिथ, और इन इक्वालिटीज की वजह से देयर विल बी इश्यूज रिलेटेड टू सिक्योरिटी. कहीं ना कहीं प्रोटेस्ट, कहीं ना कहीं दंगे, कहीं ना कहीं राइट्स चलते ही रहेंगे, है ना. बट इसको आप पॉजिटिव वे में भी बता सकते हो कि हालांकि देयर विल ऑलवेज बी इनइक्वालिटीज इन द सोसाइटी, बट द इश्यू इज दैट वी मस्ट मेक आवर पॉपुलेशन, वी मस्ट मेक आवर जनरेशन, चाइल्ड जनरेशन टू एक्सेप्ट दीज काइंड ऑफ इनइक्वालिटीज, है ना. हमें एक्सेप्ट करना सीखना पड़ेगा. ऐसा नहीं है कि मुझे, अगर मैं अनइक्वल हूँ, कोई मुझे अमीर आदमी दिखा तो इट शुड नॉट बी माई टेंडेंसी टू वेज अ वॉर अपॉन दैट रिच पर्सन. ही इज रिच, ही माइट हैव डन दैट हार्ड वर्क दैट ही इज रिच. तो इट इज नॉट वेरी मतलब प्रेगमेटिक की आई एम पुअर इन कंपेरिजन टू हिम, इन रिलेशन टू हिम, तो आई मस्ट वेज वॉर अगेंस्ट हिम, है ना. तो एक क्रूड मार्क्सिज्म, क्रूड जो एक कम्युनिज्म फिलोसफी है, दिस इज नॉट वेरी मच एक्सेप्टेबल, है ना. और हमें अपनी पॉपुलेशन को यह बताना पड़ेगा. नक्सलिज्म भी क्या है, माओज्म एंड नक्सलिज्म क्या है, वो यही फिलोसफी बताते हैं कि जो अमीर लोग हैं उन्होंने गलत तरीके से पैसा लिया है. बट ऐसा जरूरी नहीं है ना, उन्होंने अपनी मेहनत से पैसा कमाया, आप भी कमा सकते हो, ठीक है. तो ये जो कम्युनिज्म की फिलोसफी है, सोशलिज्म की है, दिस इज सपोर्टेड बाई दोज पीपल विच आर नॉट एबल टू अर्न मच मनी. When they get the taste of wealth, they move towards capitalism, है ना. तो हमें ये acceptance हमारी generations के अंदर देनी पड़ेगी कि अगर various religions हैं, if you are a Hindu, the other person is a Muslim, it doesn't mean that he would harm you, है ना. There is no question of harming, you should be able to accept those practices, ठीक है. तो इस वजह से हम internal security को maintain कर सकते हैं. Then civil society warfare, a new front of war, जो मैंने बताया NSA की, जो अभी वो आया था, कमेंट आया था, इसके ऊपर भी ऐसे बन सकता है ना. सिविल सोसाइटी वॉरफेयर में जैसे कई इश्यूज होते हैं, खालिस्तानी मूवमेंट्स, है ना, खालिस्तानी मूवमेंट्स, जैसे फार्मर प्रोटेस्ट में ये मुद्दा उठा भी था, ठीक है. बाकी प्रोटेस्ट वगैरह जो जगह जगह पे होते रहते हैं, सोशलिस्ट मूवमेंट और कम्युनिस्ट मूवमेंट को चाइना से फंडिंग आती रहती है. तो सिविल सोसाइटी वॉरफेयर भी एक नया एस्पेक्ट है इंटरनल सिक्योरिटी का. देन कोट्स इसमें भी आपको पता होने चाहिए. एक अपने ही प्राइम मिनिस्टर ने कोट किया था, आई ड्रीम ऑफ अ डिजिटल इंडिया वेयर साइबर सिक्योरिटी बिकम्स एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ नेशनल सिक्योरिटी, ठीक है. तो पीएम ने यही दर्शाने की कोशिश की कि डिजिटलाइजेशन को हमें इंटीग्रल पार्ट बनाना पड़ेगा. हालांकि साइबर यूज इज इन इटसेल्फ अ थ्रेट टू इंटरनल सिक्योरिटी, बट वी कैन टैकल इट विद अ होलिस्टिक यूज ऑफ डिजिटल टेक्नोलॉजी इटसेल्फ, ठीक है. डिजिटल अवेयरनेस बढ़ेगी, वी मस्ट बी अवेयर ऑफ द इश्यूज प्रिवेलिंग इन द डिजिटल एरेना एंड वी मस्ट बी एबल टू एक्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी इन दोज काइंड ऑफ इश्यूज, है ना. इफ द सिटीजन इज रिस्पॉन्सिबल, ही इज अवेयर, ही इज रिस्पॉन्सिबल एंड ही नोज वट हिज एक्ट माइट रिजल्ट इन टू, देन ही वुड बी acting responsible and it would be a real asset to the nation, ठीक है. तो digital awareness बहुत जरूरी है cyber threat को कम करने के लिए. Then इसके challenges क्या है, major challenges, increasing digital access. आज हर किसी के हाथ में phone है ना. आपने वो ad देखी होगी Airtel की, किस्मत का remote control, है ना. तो digital access में क्या करें, किस्मत का remote control, obviously किस्मत का remote control है, but वो अच्छे से यूज किया जाए तभी, ठीक है.
इंक्रीजिंग डिजिटल एक्सेस, हर किसी के पास फोन है, सोशल मीडिया सबसे बड़ा थ्रेट है बिकॉज फेक न्यूज यहीं से आती है, ठीक है, फेक न्यूज यहीं से आते हैं और लोग बिना सोचे समझे इसको फॉरवर्ड भी कर देते हैं ना। व्हाट्सएप पे देर आर मिरियड ऑफ मैसेजेस सर्कुलेटिंग, दे आर कम्युनल टाइप ऑफ मैसेजेस, देर आर मतलब साइंस को रिडिकल करने वाले मैसेजेस भी सर्कुलेट करते रहते, तो फेक न्यूज इज वेरी मच सर्कुलेटिंग, है ना। आई मे गिव यू एन एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल देता हूँ कि हमारे मतलब प्रोफेसर थे कॉलेज में, मेडिसिन के प्रोफेसर थे, तो उन्होंने लाइक दे टेक्स्टेड मी समडे एंड द मैसेज वाज रिगार्डिंग दैट काउ इज द ओनली एनिमल विच एक्सहेल्स ऑक्सीजन, है ना, विच एक्सहेल्स ऑक्सीजन। तो उन्होंने इसको सपोर्ट करने के कुछ भी मतलब ऐसा कुछ मैसेज उन्होंने भेजा था एंड ही वाज द प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन। तो आई रेड दैट मैसेज एंड आई टोल्ड हिम दैट सर ठीक है आपके अपने पर्सनल ओपिनियन हो सकते हैं बट एज अ मेडिसिन प्रोफेसर यू मस्ट एक्ट विद रिस्पॉन्सिबिलिटी, है ना, आपको ऐसी चीजों को विदाउट एविडेंस सिंपली ऐसे फॉरवर्ड नहीं करना चाहिए, ठीक है। देखो कोई भी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन होगा ना, आप है मैं हूँ, अगर वो इस चीज को समझेगा कि ये फेक न्यूज कितनी खतरनाक हो सकती है तो योर एंड विल बी अ ब्लाइंड एंड फॉर दैट फेक न्यूज, वो फेक न्यूज आप तक आके क्या हो जाएगी, खत्म। अच्छा है आप तक पहुंचे क्योंकि आपके आने तक वो क्या हो जाएगी, खत्म, क्योंकि आप इसे आगे नहीं ट्रांसफर करने वाले, ठीक है। तो ऐसे बिना सोचे समझे यू मस्ट नॉट फॉरवर्ड द मैसेजेस विदाउट एनी पर्टिकुलर एविडेंस, ठीक है। तो ये जो केस है काउ इज द ओनली एनिमल विच एक्सहेल्स ऑक्सीजन, तो इसका कोई अभी भी साइंटिफिक एविडेंस नहीं है, जो सम फ्रैक्शन ऑफ ऑक्सीजन इज एक्सहेल्ड बाय एवरी ह्यूमन बीइंग एज वेल एज एनिमल। आप भी जो एयर एक्सहेल करते हैं उसमें भी 16% ऑक्सीजन होती है, तो ऐसा नहीं कि काउ ही ऐसा जानवर है, हर लिविंग ऑर्गेनिज्म जो एक्सहेल करता है उसमें कुछ परसेंट ऑक्सीजन होती है, और काउ में ऐसा नहीं कि 100% ऑक्सीजन होती है, दिस इज अ मिथ, ठीक है। तो ऐसे मैसेजेस को प्लीज फॉरवर्ड ना करें। एमपी के अंदर शायद देर वॉज अ फेक न्यूज रिगार्डिंग एबडक्शन ऑफ टू यंग चिल्ड्रन बाय टू मैन, है ना, तो ऐसी फेक न्यूज थी एंड देवर लिंच टू डेथ, ऐसा कुछ उन्होंने किया नहीं था बट देवर लिंच टू डेथ ड्यू टू द स्प्रेड ऑफ फेक न्यूज, ठीक है। तो सोशल मीडिया पे कंट्रोल काफी जरूरी है। देन वीक साइबर मॉनिटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर, है ना, साइबर मॉनिटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा इतना प्रिवेलेंट नहीं है कि हम चीजों को ट्रैक कर सके, लाइक मैंने पहले भी बताया और न्यूक्लियर पावर प्लांट वॉज हैक्ड वंस, और होम मिनिस्ट्री साइट वॉज हैक्ड वंस, और डिफेंस मिनिस्ट्री साइट वॉज हैक्ड। तो आप देखो एक कंट्री की होम मिनिस्ट्री और डिफेंस मिनिस्ट्री की वेबसाइट हैक होना, इट इज अ मैटर ऑफ ग्रेव कंसर्न कि हमारे जो साइबर एजेंसी है वो कर क्या रही है, है ना। हालांकि वी रिकवर्ड इट लेटर इन अ फास्ट मैनर इन अ आवर ऑर टू वी रिकवर्ड इट, बट हैकिंग इट इज ओनली अ मैटर ऑफ ग्रेव कंसर्न कि ऐसा हो क्यों रहा है, ठीक है। तो हमारा वीक साइबर मॉनिटरिंग इंफ्रास्ट्रक्चर है। अगर जैसे आजकल हॉस्पिटल्स, एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर, है ना, एजुकेशन इंफ्रास्ट्रक्चर, ऑल इज लिंक्ड डिजिटली, ठीक है, सब डिजिटली लिंक्ड है, तो इनको हैक करना बहुत ईजी है। तो इन चीजों में हमें वी हैव टू कीप इन माइंड द साइबर सिक्योरिटी एस्पेक्ट, ठीक है। कोई भी टेक्नोलॉजी बनाते हैं, कोई भी ऐप बनाते हैं, तो उसमें साइबर सिक्योरिटी फीचर्स इंक्लूड होने चाहिए। देन कम्युनलिज्म एवरग्रीन प्रॉब्लम, जब तक सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करेगी डाइवर्सिटी को, कम्युनलिज्म खत्म नहीं हो सकता। लो डिजिटल अवेयरनेस, फोन आ गया है बट यूज करना नहीं आया है, ठीक है। देन रीजनलिज्म, आपने सुना होगा सन्स ऑफ सोयल मूवमेंट, है ना, सन्स ऑफ सोयल मूवमेंट। अभी 75% रिजर्वेशन किसने दी, हरियाणा ने लोकल्स को जॉब के लिए। तो ये सब क्या रीजनलिज्म, स्टेटहुड की डिमांड होती रहती है, बोडोलैंड डिमांड फॉर स्टेटहुड, विदर्भ एंड मराठवाड़ा डिमांड फॉर स्टेटहुड। तो रीजनलिज्म में क्या है, पीपल रीइन्फोर्स देयर आइडेंटिटी, है ना, जिस भी लोकैलिटी में रहते हैं दे वॉन्ट देयर लोकैलिटी बी ऑफ सुप्रीम इन नेचर। देखो रीजनलिज्म हैज पॉजिटिव एज वेल एज नेगेटिव एस्पेक्ट। पॉजिटिव क्या है, एवरी सोसाइटी या एवरी फैक्शन ऑफ द नेशन हैज राइट टू हैव इट्स ओन आइडेंटिटी, ठीक है, सबको राइट है कि अपने हक की मांग कर सके, बट इतना भी वो ज्यादा नहीं होना चाहिए कि इट थ्रेटन्स द आइडिया ऑफ वेरी नेशन, है ना। आप अपने रीजन को बढ़ावा देने के लिए, इंडिया को
खतरे में नहीं डाल सकते। तो दीज आर द इश्यूज विद रीजनलिज्म। मतलब डिमांड करो अच्छी बात है, बट उसके लिए बसें जला देना, दंगे कर देना, है ना, कम्युनल क्लैशेज, वॉयलेंट क्लैशेज, तो दिस इज नॉट इन अ डिजायरेबल नेचर। ठीक है, देन माओइस्ट एंड नक्सलाइट मूवमेंट्स, दे आर अगेंस्ट डेवलपमेंट, है ना, दे आर अगेंस्ट डेवलपमेंट। कई पॉइंट ऑफ व्यू से सोचा जाए तो हालांकि उनकी राय ठीक हो सकती है कि उनके डेवलपमेंट के पैरामीटर्स अलग हो सकते हैं, बट इवन इफ यू हैव डिफरेंसेस विद द गवर्नमेंट, यू कैन ऑलवेज पुट इट इन अ सेंसिबल मैनर। ठीक है, पीसफुल प्रोटेस्ट आप कर सकते हो, बट ऐसा नहीं है कि कुछ थोड़े से डिफरेंसेस हुए और आप बंदूक उठा के खड़े हो गए, है ना। देखो, इन फैमिलीज ऑल्सो देर आर डिफरेंसेज, यू माइट बी हैविंग डिफरेंस विद योर ब्रदर और सिस्टर, यू माइट बी हैविंग डिफरेंस विद योर पेरेंट्स, बट इट डजेंट मीन कि आप उन पे बंदूक तान के खड़े हो जाओ, है ना। तो सिमिलरली माओइस्ट एंड नक्सलाइट मूवमेंट माइट बी हैविंग रीजनेबल कॉजेज, बट दे शुड एड्रेस दीज कॉज विद अ सेंसिबल मैनर। ऐसा नहीं है कि हथियार उठा के खड़े हो गए, आफ्टर ऑल यू आर टेकिंग द लाइफ ऑफ योर ब्रदर्स, है ना। तो ये चीजें काफी इम्पेक्ट करती हैं। इंसर्जेंसी, ये भी एवरग्रीन है, नॉर्थ ईस्ट में और पाकिस्तान की साइड से इंसर्जेंसी होती रहती है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स बॉर्डर सिस्टम्स है ना, बॉर्डर को हम अभी तक सिक्योर नहीं कर पाए। डार्क वेब विद द वेब विच इज नॉट एक्सेसिबल टू कॉमन पीपल, वहां पर ड्रग और आर्म्स ट्रैफिकिंग बहुत ज्यादा होती है। देन डिजिटल करेंसीज लाइक बिटकॉइन, है ना। बिटकॉइन में ही क्या होता है, अगर किसी को आर्म्स ट्रेड करना है डार्क वेब पे, ड्रग्स खरीदने हैं, तो किस में पेमेंट करते हैं, बिटकॉइन के अंदर, क्योंकि बिटकॉइन इज नॉट चैनलाइज्ड थ्रू बैंकिंग सिस्टम, इट इज नॉट अ सेंट्रलाइज्ड करेंसी, है ना, इट इज अ नॉन सेंट्रलाइज्ड करेंसी, और इसका ट्रैक बैंकों के पास नहीं रहता। तो इट इज अ रियल चैलेंज डिजिटल करेंसी, एंड गवर्नमेंट इज थिंकिंग ऑफ फ्रेमिंग अ बिल इन द कमिंग विंटर सेशन, दे माइट गेट इट बैंड ऑल्सो। ठीक है, तो आप में से किसी के पास अगर बिटकॉइन वगैरह तो देख लेना भाई अपना हिसाब पहले ही। देन सॉल्यूशन वही है, चैलेंजेस के हिसाब से सॉल्यूशन होते हैं। डेटा प्रोटेक्शन लॉ शैल बी देयर, डेटा शुड बी प्रोटेक्टेड। स्ट्रेंथन क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर क्या होता है, पब्लिक सेफ्टी, फूड प्रोडक्शन, यूटिलिटी, बैंकिंग का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, कम्युनिकेशंस का है, ट्रांसपोर्ट का है, गवर्नमेंट का है, लाइक डिफेंस मिनिस्ट्री साइड गोट है, तो ये सब हमारा क्या है, क्रूशियल इंफ्रास्ट्रक्चर। ये हैक हो गया तो काफी दिक्कतें आ सकती हैं। डिजिटल अवेयरनेस शुड बी देयर, ठीक है। सोशल मीडिया शैल बी मॉनिटर्ड, जो रिसेंटली न्यू रूल्स वर फ्रेम्ड फॉर मॉनिटरिंग सोशल मीडिया, एंड दे शैल बी फ्रेम्ड, है ना। देर वर क्वाइट प्रोटेस्ट रिगार्डिंग दोज रूल्स। सी, वी कैन एग्री दैट देर आर सम सेंट्रलाइज्ड टेंडेंसी टू कंट्रोल द एजेंसीज, ठीक है, वी कैन आर्ग्यू अपॉन दैट, बट वी मस्ट ब्रॉडन अवर व्यू इन टर्म्स ऑफ नेशनल डेवलपमेंट या नेशनल सिक्योरिटी इशू, ठीक है। अगर हम नेशनल सिक्योरिटी के केस में थोड़ा बहुत हमें थोड़ा कॉम्प्रोमाइज करना भी पड़ जाए तो मे बी इट इज फॉर अ ग्रेटर गुड। हालांकि वी आर नॉट सपोर्टिंग कि ज्यादा सेंट्रलाइज कंट्रोल होना चाहिए, बट इट माइट बी द रिक्वायरमेंट ऑफ टाइम, है ना। तो क्योंकि अभी ये नई टेक्नोलॉजी दे आर इन डेवलपिंग फेज एंड वी आर नॉट एबल टू कोप अप विद द पेस ऑफ टेक्नोलॉजी, ठीक है। तो ऐसी चीजें वी नीड एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम फॉर प्रॉपर कंट्रोलिंग मेजर्स। Then weak federal structure, states don't have proper funds, है ना, funds नहीं है उनके पास ढंग से implement करने के लिए, security measures implement करने के लिए। Incorporate new border management technologies like CIBMS, we have talked about, bold QIT, ठीक है, control illegal migration जो बांग्लादेश की तरफ से होती रहती है। Teeth to ECI to communal politics, है ना, ECI should be empowered to penalize the leaders which indulge into communal politics, है ना, empower the armed forces, promote equity or regions, ठीक है। तो these are some solutions which can be incorporated to counter security challenges. Then इसमें भी कुछ point हैं, avoid making maps, यहाँ पे भी GS में you should make maps in the questions related to internal security, but avoid making maps in essay paper. नॉलेज अबाउट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज, देखो इसमें टेक्नोलॉजीज का बहुत बड़ा रोल है इंटरनल सिक्योरिटी के अंदर। हाउ वुड यू टैकल इंटरनल सिक्योरिटी विद द हेल्प ऑफ टेक्नोलॉजी, तो लाइक गोल्ड QIT, CIBMS या लेजर टेक्नोलॉजी, तो जो ये नई टेक्नोलॉजी आती है यू शुड बी अवेयर ऑफ दीज
टेक्नोलॉजीज, ठीक है. इंक्लूड नेम ऑफ ऑपरेशंस, देयर आर सेवरल ऑपरेशंस कंडक्टेड बाय सिक्योरिटी एजेंसीज लाइक ऑपरेशन सनराइज वाज वन काइंड ऑफ ऑपरेशन, इंडिया प्लस म्यांमार, ठीक है. इंडिया एंड म्यांमार सिक्योरिटी एजेंसीज कंडक्टेड इट्स इन अ कोऑपरेशन एंड इट वाज अ ह्यूज सक्सेस. इट कंट्रोल्ड मेजॉरिटी ऑफ द इंसर्जेंसी इन नॉर्थ ईस्ट सेक्टर. तो म्यांमार में आपको पता है मिलिट्री जुंटा कैप्चर्ड म्यांमार, ठीक है. उन्होंने डेमोक्रेटिक लीडर को जेल में डाल दिया एंड देर वॉज अ मिलिट्री कू. बट इंडिया डू टूक इट स्टैंड, है ना, इंडिया डिड टेक इट स्टैंड की ऐसा नहीं होना चाहिए. बट ज्यादा एक्टिविटी इंडिया की तरफ से नहीं थी. क्यों? बिकॉज नॉर्थ ईस्ट रीजन इज अ फ्रेजाइल रीजन. अगर इस टाइम पे वी गेट, मतलब हम म्यांमार को लेके अगर ज्यादा कुछ पॉइंट आउट करेंगे तो इट वुड बी नॉट बी इन आवर फेवर, बिकॉज आवर नॉर्थ ईस्ट रीजन इज अ सेंसिटिव रीजन एंड चाइना इज आइंग अपॉन दैट रीजन की कोई भी डिस्टेबिलिटी हो और मैं वहां पे अपना काम करूं, ठीक है. तो हालांकि मिलिट्री जुंटा ने गलत किया म्यांमार में, बट वी कैन नॉट टेक हार्श स्टैंड रिगार्डिंग म्यांमार, ठीक है, बिकॉज वी नीड दैट कंट्री एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम. तो ये इंटरनेशनल रिलेशंस में आपको ये एस्पेक्ट पता होने चाहिए कि इंडिया ने अपना स्टैंड इतना हाई क्यों नहीं रखा, ठीक है. इसकी वजह है, देर आर कॉजेज रिलेटेड टू दिस. देन डिजास्टर मैनेजमेंट का पोर्शन इज ऑल्सो इंक्लूडेड इन योर GS3 टॉपिक, ठीक है. GS3 में आप पढ़ने वाले हैं. हालांकि इट्स रेयर कि डिजास्टर मैनेजमेंट पे एसे आए, रेयरली आता है, बट आ सकता है ना. इंटरनल सिक्योरिटी और इंटरनेशनल अफेयर्स पे इट इज कॉमन कि आपको मिल जाए. इंटरनल सिक्योरिटी पे भी मिल सकता है, डिजास्टर मैनेजमेंट पे इट्स क्वाइट रेयर, ठीक है. बट फिर भी यू शुड बी इक्विप्ड विद एवरी वेपन. अवॉइड मैपिंग, इसमें भी मैपिंग आप GS3 में यूज करते हैं बट ऐसे में यूज नहीं करेंगे, ठीक है. डू नॉट टेक हेल्प ऑफ डायग्राम टू डिस्क्राइब डिजास्टर फेनोमेना. साइक्लोन की बात करें तो अवॉइड मेकिंग डायग्रामेटिक एक्सप्लेनेशन ऑफ साइक्लोन, ठीक है. रफ स्ट्रक्चर इसमें भी बनाना है. कीप एन आई ऑन रिसेंट डिजास्टर, जो भी डिजास्टर अकर करते हैं, लैंडस्लाइड हो गया, अर्थक्वेक हो गया, साइक्लोन्स हो गया, ठीक है. कहाँ पे कौन सा वल्नरेबल रीजन है. देन थीम्स क्या हो सकती है. डिजास्टर मैनेजमेंट एन ऑप्शन और अ नीड, ठीक है. एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम डिजास्टर मैनेजमेंट को यू कांट टेक इट एज अ ऑप्शन कि आपके पास फंड्स होंगे तो करोगे, आपका मन होगा तो करोगे, ऐसा नहीं है. डिजास्टर मैनेजमेंट क्लाइमेट चेंज को पॉइंट ऑफ व्यू में देखा जाए तो डिजास्टर्स वुड बी इंक्रीजिंग इन द कमिंग फ्यूचर और यू कांट टेक इट्स मैनेजमेंट एज अ ऑप्शन. इट इज द नीड ऑफ द टाइम एंड यू शुड कैटेगराइज सम फंड्स एक्सक्लूसिवली फॉर द डिजास्टर मैनेजमेंट पर्पजेस, ठीक है. तो इट इज द नीड ऑफ द टाइम और ये आपको दिखाना पड़ेगा कैसे कि क्लाइमेट चेंज में इतनी फ्रीक्वेंसी ऑफ डिजास्टर वुड बी इंक्रीजिंग. आवर कोस्टल एरियाज लाइक मुंबई चेन्नई आर इन द डायर नीड ऑफ द रिफॉर्म्स विच शुड बी टेकन इन द वेक ऑफ डिजास्टर मैनेजमेंट, ठीक है. ऐसी थीम्स आपसे पूछी जा सकती हैं. इज स्ट्रॉन्ग सेंटर नेसेसरी टू इम्प्लीमेंट DGM पॉलिसीज. डिजास्टर मैनेजमेंट पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करने के लिए क्या सेंटर का स्ट्रॉन्ग होना जरूरी है, ना. क्योंकि डिजास्टर मैनेजमेंट इज नॉट एक्सक्लूसिवली इंक्लूडेड इन एनी ऑफ द लिस्ट, ठीक है ना. सेंट्रल लिस्ट, ना स्टेट लिस्ट, ना कॉन्करेंट लिस्ट, तो किसी में भी नहीं है. तो अगर कॉन्स्टिट्यूशनली देखा जाए तो रेजिडुअरी जो लिस्ट है आर्टिकल 243 में, इफ एनी मैटर इज नॉट इंक्लूडेड इन एनी ऑफ द लिस्ट देन सेंटर हैज द पावर टू मेक लॉ रिगार्डिंग देम, ठीक है. बट स्टिल सेंटर शुड गिव सम पावर टू स्टेट्स क्योंकि एट लास्ट द ग्राउंड वर्क इज गोइंग टू हैपन ऑन द फील्ड एंड इट इज लोकेटेड इन द स्टेट्स, है ना. स्टेट्स जब इंडिविजुअली इम्पावर होंगे तो पॉलिसीज क्या होंगे, अच्छे से इम्प्लीमेंट हो सकेंगे, ठीक है. देन हाउ क्लाइमेट चेंज एक्सेंचुएट्स डिजास्टर अकरेंस. क्लाइमेट चेंज की वजह से डिजास्टर क्यों ज्यादा होने वाले हैं, ठीक है. तो ये थोड़ा इट इज अ कंसेप्चुअल नेचर ऑफ एसे कि आपको क्लाइमेट चेंज के वेरियस एस्पेक्ट बताने एंड यू शुड लिंक इट विद द इंक्रीज इन द डिजास्टर अकरेंस, ठीक है. देन कोट भी आ सकता है, इफ यू आर फेलिंग टू प्रिपेयर यू आर प्रिपेयरिंग टू फेल. डिजास्टर मैनेजमेंट के रेफरेंस में इफ यू डू नॉट एक्ट इन अ टाइम बाउंड मैनर देन ऑब्वियसली यू आर बाउंड टू फेल एंड द फेलियर वुड कॉस्ट मच, है ना. इंफ्रास्ट्रक्चर वुड बी डैमेज्ड, पीपल्स लाइफ वुड बी लॉस्ट. तो जो कॉस्ट आपको भरना पड़ेगा इट इज नॉट अ मीनियल कॉस्ट, इट वुड कॉस्ट मच हायर, है ना. इकोनॉमी कैन क्रैश अंडर द बर्डन ऑफ दिस कॉस्ट, ठीक है. देन कोट्स इसके अंदर भी हैं. चैलेंजेस हमारे सामने क्या है,
non-resilient infrastructure. We have not been able to crack down the infrastructure. Ki cyclone-prone areas mein infrastructure should be resilient to cyclones. Heat wave wale areas mein there shall be centralized cooling system. तो हमारे यहाँ पे ऐसे इंफ्रास्ट्रक्चर का कॉन्सेप्ट नहीं है. व्हेन यू ऑब्जर्व इन द कंट्रीज लाइक सिंगापुर, कनाडा, यूएसए, देयर इज अ सेंट्रलाइज्ड सिस्टम कि विंटर्स में दे प्रोवाइड हीटिंग सिस्टम इन द होम्स एंड इन समर्स दे प्रोवाइड कूलिंग सिस्टम. तो ऑब्वियसली इलेक्ट्रिसिटी मैनेजमेंट इज ऑल्सो देयर कि बंदा मतलब एक्सेस में यूज नहीं करेगा. ठीक है, तो ऑप्टिमम यूसेज वहां पे होगा और एफिशियंट यूसेज भी वहां पे होगा एंड इट विल बी सप्लाइड टू ऑल. देयर वुड नॉट बी एनी इनइक्वालिटी इन टर्म्स ऑफ दिस काइंड ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर. देन वही वीक फेडरल स्ट्रक्चर, फंड्स वगैरह की प्रॉब्लम, ओवर पॉपुलेशन क्रिएट बर्डन ऑन रिसोर्सेज, बर्डन ऑन इंफ्रास्ट्रक्चर. तो इट इज ऑल्सो एन इम्पोर्टेंट फैक्टर इन एक्सेंचुएटिंग द डिजास्टर अकरेंस. ठीक है, नॉन कंप्लायंस विद लॉज, जैसे बिल्डिंग फायर्स वी हैव सीन, है ना, देर इज नो एम्पल प्रोविजन फॉर द एस्केप ऑफ द पीपल, है ना, कोई एमरजेंसी एग्जिट नहीं होती है वहां पे, देर इज नो एग्जॉस्ट फैंस वगैरह नहीं होते हैं, कोई फायर एक्सटिंग्विशर वगैरह नहीं होते हैं. तो जो भी प्रॉपर रिकॉर्ड्स हैं, जो भी प्रॉपर बिल्डिंग कोड्स हैं लॉज में बना रखे हैं, तो देर इज अ लेस कंप्लायंस ऑफ लॉज इन आवर कंट्री एंड लेस कंप्लायंस लीड टू लॉस ऑफ मोर लाइफ. सिटीजन अवेयरनेस इज लो, उन्हें पता नहीं है कि क्या होना चाहिए. ठीक है, क्लाइमेट चेंज आपको पता है फैक्टर इज देयर. रिड्यूस फंक्शनैलिटी ऑफ लोकल इंस्टीट्यूशन, जैसे पंचायती राज इंस्टीट्यूशन, है ना, एट ग्राउंड पंचायती राज इंस्टीट्यूशन हैव मच रोल टू प्ले. लाइक इन कोविड मैनेजमेंट ऑल्सो पंचायती राज प्लेड एन इम्पोर्टेंट रोल इन गेटिंग पीपल वैक्सीनेटेड एंड स्प्रेडिंग द अवेयरनेस रिगार्डिंग द डिजीज. ठीक है, तो PRIs, द मोर द PRIs वुड बी empowered, the more would be the resiliency against the disaster. Improper planning in urban areas ki planning, you might have observed Mumbai and Delhi, in a fraction of, in a hour or 2 hour of rainfall, the area get flooded. So, because due to improper management. In Chandigarh like area, there is a quality drainage system, so 2 ghante ki barish mein bhi wahan pe accumulation of water jyada der tak nahi hota, hai na. There is a good quality drainage system as compared to Chennai, Mumbai or Delhi. Then encroachment. इस फोटो के अंदर देखो एकदम सी शोर पे इन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर बना रखा है. तो भाई when tsunami will come, it will strike it at the first place, है ना. व्यू वगैरह जो है इनका सब रखा रह जाएगा अगर एक केस में सुनामी आ गई तो ऐसे encroachment नहीं होने चाहिए. Then low accountability, कोई भी blame नहीं लेना चाहता कि मेरी गलती थी, आई वॉज एट फॉल्ट. तो ये तो हमारे इंडियन सोसाइटी कल्चर में ही प्रॉब्लम है कि हम अकाउंटेबल नहीं होना चाहते. ठीक है, देन सॉल्यूशन, मॉनिटरिंग ऑफ बिल्डिंग कोड्स. बिल्डिंग कोड शैल बी, द रूल्स शैल बी प्रोपगेटेड इफेक्टिवली एंड दे शैल ऑल्सो बी मॉनिटर्ड बाई द रिक्विजिट एजेंसीज, है ना. एजेंसीज पीरियोडिकली मॉनिटरिंग होनी चाहिए, पीरियोडिकली अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए कि पीजी हैं, पेइंग गेस्ट जो पीजीज होते हैं, मॉल्स हैं, सिनेमा हॉल्स हैं, दे शैल बी मॉनिटर्ड कि एडिक्वेट प्रोटेक्शन मेजर्स आर टेकन इन दोज इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटीज. इफ देर इज एनी वायोलेशन देर शैल बी स्ट्रिक्ट पिनलाइजेशन. स्ट्रेंथनिंग ऑफ इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट, है ना, इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट होना चाहिए कि इन्वायरमेंटल को ज्यादा लॉस ना हो इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से या डेवलपमेंट की वजह से. सोशल इम्पैक्ट असेसमेंट होना चाहिए, द इफेक्ट ऑन पीपल लिविंग इन दैट पर्टिकुलर एरिया. देन इम्प्लीमेंटेशन ऑफ सेंडाई फ्रेमवर्क. सेंडाई फ्रेमवर्क इज अ फ्रेमवर्क डिजाइंड फॉर टैकलिंग डिजास्टर्स. ठीक है, तो सेंडाई फ्रेमवर्क का टारगेट भी 2030 तक है. इसमें यही बात है कि रेजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए. वी हैव टू रिड्यूस द लॉस ऑफ लाइफ ड्यू टू डिजास्टर्स. वी हैव टू रिड्यूस द डैमेज committed to infrastructure. तो ऐसे ऐसे टारगेट उसमें दिए हुए हैं. डिजास्टर रेजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे CDRI अभी इंडिया एंड यूके ने मिलकर बनाया, है ना, कोएलिशन ऑफ डिजास्टर रेजिलियंट इंफ्रास्ट्रक्चर. तो ऐसे कन्वेंशंस होने चाहिए और इन पे हमें काम भी करना है. कंट्रोल डिफोरेस्टेशन एंड इरोजन, ऑब्वियसली अ मेजर की पॉइंट. जितना ज्यादा इरोजन और डिफोरेस्टेशन होगा, इन्वायरमेंट वुड बिकम मोर फ्रेजाइल. ठीक है, then move toward renewable energy, empower local bodies or environmental awareness shall be there.
देन इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या है, इंक्लूड वर्ल्ड कन्वेंशन एंड मेजर्स टेकन एट नेशनल एंड इंटरनेशनल लेवल्स टू रिजोल्व इश्यूज. कोई भी कन्वेंशन लाइक सेंडाई फ्रेमवर्क ही हो गया, ह्योगो फ्रेमवर्क हो गया, ब्राजीलिया डिक्लेरेशन हो गया, तो ऐसे कन्वेंशन और डिक्लेरेशन यू मस्ट बी अवेयर ऑफ. करंट रेलिवेंस होनी चाहिए, जैसे लैंडस्लाइड, अभी दिस मॉनसून सीजन फ्रीक्वेंसी ऑफ लैंडस्लाइड इंक्रीज इन हिमाचल एरिया, क्योंकि वहां पे इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट डैम्स वगैरह काफी हाई स्टेज पे चल रहे हैं, तो करंट रेलिवेंस आपको पता होनी चाहिए. इनोवेटिव सॉल्यूशन फ्रॉम अदर कंट्रीज लाइक जापान के अंदर सुनामी रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर है, अर्थक्वेक रेजिलिएंट इंफ्रास्ट्रक्चर है, तो वहां से वी कैन अडॉप्ट दोस सॉल्यूशंस. द लिंकेज बिटवीन क्लाइमेट चेंज डिजास्टर सोसाइटी इकोनॉमिक्स, वो आपको जीएस में भी करना है, एसए में भी करना है. देन एक स्पोर्ट्स वाला इश्यू है कि स्पोर्ट्स से 2014 में क्वेश्चन आया था बट नॉट सो फ्रीक्वेंट, है ना, स्पोर्ट्स से आ सकता है बट नॉट सो फ्रीक्वेंट. तो स्पोर्ट्स से अगर कोई ऐसे आया तो आपको किन चीजों का ध्यान रखना है, देखो अवेयरनेस अबाउट इंडियन एथलीट्स परफॉर्मेंस इन इंटरनेशनल गेमिंग चैंपियनशिप लाइक कॉमनवेल्थ गेम्स, एशियन गेम्स, ओलंपिक गेम्स, तो यू शुड बी अवेयर हाउ इंडियन एथलीट्स हैव परफॉर्म्ड ओवर द टाइम. इन दिस टाइम ओलंपिक्स वी गॉट 7 मेडल्स, बट 7 मेडल्स आर नॉट इनफ फॉर अ कंट्री साइज लाइक इंडिया, है ना. चाइना इज ऑफ इक्विवेलेंट साइज और चाइना के मेडल्स दे आर ऑलवेज एट द टॉप ऑफ द रैली, है ना. मैनी स्मॉल कंट्रीज लाइक जमैका दे आर ऑल्सो अहेड ऑफ अस इन टर्म्स ऑफ मेडल्स, ठीक है. तो दीज आर रियल इश्यूज, यू शुड बी अवेयर ऑफ द परफॉर्मेंस ऑफ इंडियन एथलीट्स इन इंटरनेशनल गेमिंग चैंपियनशिप्स, ठीक है. देन रीजन्स वाई सम स्टेट्स आर टॉप एथलीट प्रोड्यूसर और वाई इंडिया स्टैंड्स लो, है ना. देखो एट द टाइम व्हेन देयर आर इंटरनेशनल चैंपियनशिप गोइंग ऑन, वेदर कॉमनवेल्थ और वेदर ओलंपिक्स आर गोइंग ऑन, दे आर फ्रीक्वेंट एडिटोरियल्स कमिंग ऑन दीज टॉपिक्स, ठीक है. न्यूज़पेपर के अंदर यू वुड इनकाउंटर फ्रीक्वेंट एडिटोरियल्स की व्हाई इंडिया इज नॉट परफॉर्मिंग एट पार, व्हाट आर द ड्रॉबैक्स, व्हाट आर लैकुनास. सो यू कैन सर्च ऑन गूगल सम आर्टिकल्स फ्रॉम दैट टाइम, और इफ देयर आर करंट चैंपियनशिप गोइंग ऑन तो यू कैन कम, यू कैन नोट डाउन द एडिटोरियल्स ऑफ द प्रेजेंट टाइम ऑल्सो, है ना. जो अभी ओलंपिक्स हुआ उस टाइम पे देयर वर फ्रीक्वेंट एडिटोरियल्स ऑन दीज इश्यूज, ठीक है. देन वे फॉरवर्ड, उन एडिटोरियल से आपको ये भी मिलेगा वे फॉरवर्ड टू सजेस्ट की हाउ कैन वी इंक्रीज एथलेटिक परफॉर्मेंस, है ना. ड्यूरिंग दिस टाइम ऑफ इंटरव्यू सेशन, बिकॉज रिसेंटली ओलंपिक्स कंडक्ट हुए थे तो क्वेश्चंस वर फ्रीक्वेंटली आज की हाउ हरियाणा इज एबल टू प्रोड्यूस मोर एथलीट्स देन एनी अदर स्टेट, या हाउ हरियाणा इज द बेस्ट परफॉर्मिंग स्पोर्ट्स स्टेट, है ना. तो देर आर सम फैक्टर्स वाई हरियाणा इज सो, तो वो इंटरव्यू में इट वॉज अ क्वाइट फ्रीक्वेंट क्वेश्चन, ठीक है. या जो स्कीम चलाई थी टॉप स्कीम 2014 में टारगेट ओलंपिक पोडियम स्कीम, तो इट इज गोइंग ऑन एंड इट इज लाइक प्रोजेक्टेड की इन द कमिंग टाइम इट विल यील्ड हाई रिजल्ट्स, है ना. इन कमिंग ओलंपिक्स वी माइट अचीव मोर देन 10 मेडल्स और 20 मेडल्स, तो इट विल बी अ मैटर ऑफ टाइम, वी विल सी हाउ टॉप्स परफॉर्म, बट दीज काइंड ऑफ स्कीम्स विल बी देयर. You should give monetary incentive to the athletes. You should give job security as done by Haryana state. So these are factors which motivate athletes to perform well. The note down articles related to these from old newspapers. Na, this time pe Olympic chal rahe hote hain, to there are frequent editorial. You should make notes out of them. So 2014 mein kya sawal aaya tha? 50 golds in Olympic. Can this be a reality for India? ठीक है, क्या ये इंडिया के लिए रियलिटी हो सकता है? तो ऑब्वियसली जैसा मैंने कहा, कंक्लूजन ऑलवेज यू विल एंड विद अ ऑप्टिमिस्टिक नोट. यू कैन क्रिटिसाइज एनी पॉलिसी एनीथिंग, बट एट द एंड यू वुड से यस इट इज अ रियलिटी एंड वी हैव दैट पोटेंशियल टू बी द नॉट ओनली द 50 गोल्ड्स बट बी द टॉप परफॉर्मर इन दैट रैली, ठीक है. तो ये चीजें आपको इन चीजों में ध्यान रखनी, ठीक है. So now you can ask your doubts if you have any kind of doubt related to these issues. So these are some of the static portion issues. ठीक है, static portion पे you will be getting frequent essays, and static portion में essay attempt करना is not that difficult, है ना. If you get proper rough structure in your exam, proper introduction, body का structure आपका ठीक है, positive point, negative point, several dimensions, and a holistic conclusion, तो you will be getting good marks. The problems comes with the philosophical essay. They are quite difficult to attempt.
ठीक है, तो इन द कमिंग नेक्स्ट सेशन वी विल बी डिस्कसिंग अबाउट फिलोसॉफिकल एसेस. तो आज वाले एसे से किसी को कोई डाउट है तो यू कैन आस्क योर डाउट रिलेटेड टू दिस. हाँ जी, किसी को कोई डाउट है तो आप लोग पूछ सकते हो. हाँ जी, किसी को कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो, किसी भी चीज से रिलेटेड है ना. डोंट हेजिटेट, बिकॉज इट इज फॉर योर वेलफेयर ओनली, कि जितना ज्यादा आप यहाँ पे क्लियर हो जाएंगे यू विल बी एबल टू परफॉर्म दैट वेल इन द एग्जाम. हाँ जी, इज एवरीवन क्लियर अबाउट हाउ टू अटेम्प्ट एसेज?